Then shall we start the class? Yeah, good afternoon all. So today we have this class on section 194 R of the Income Tax Act 1961. And basically the provisions have been inserted by the Finance Act 2022, wherein they have provided that if any of the benefits, any of the perquisites or benefits which are being given to the recipients in course of business, then they will be subjected to the deduction of tax at source by the payer, by the awarder of those benefits to the recipients. So this section 194 R have been introduced, and then because of the various ambiguities in this section, there were two circulars which have been issued by the CBDT. Circular number one is circular number 12, dated 16th of June 2022, and then circular number 18 dated 13/9/2022, wherein lot of clarifications have been given by the CBDT, but still there are lot of confusions which are there while doing interpretation of the section 194 R as well as these circulars. So according to the section 194 R, if any benefits which are basically the income in the hands of the recipients during the course of business or profession of that particular recipients, then such perquisites which are being given by the assessees will be subject to the deduction of tax at source. So basically, if we see these provisions, these are the under the Income Tax Act only. But at the same time, implication of these provisions as well as practical implementation of these provisions can be examined or can be done from the point of view of accounting as well as GST also. So it is not only that one need to understand the income tax provision with reference to these provisions which are being inserted, but one need to also look from the point of view of accounting also, that how these provisions will be accounted for,
how these perquisites or how the tax deduction at source will be accounted for by the various assessees as and when such transaction happens. So that is also very, very relevant, because until and unless proper accounting is not done, it would be difficult to track that on how much amount the tax liability arises. Similarly, there may be implications with reference to the GST also, because the person who is receiving perquisites as well as the benefits may be subjected to the collection of GST also on such income. So how these implications, how implications with reference to the GST may be there, need that also need to be seen. And many a times, suppose where there is any perquisites and the perquisites is being paid to the directors or any other key managerial personnel, in that case, those perquisites are also required to be seen from the point of view of company law compliances, whether any payment is being made in excess of the resolution which has been passed by the companies with reference to these perquisites. So before I invite the speakers for the day, I am happy to inform you all that today we have very senior chartered accountant Sri Ramavatar Sarmaji, R.A. Sarmaji. R.A. Sarmaji has been the past chairman of ICI and is very, very senior to me also in this profession. And I remember that my first speech, when it was there in the Jaipur branch of ICI, R.A. Sarmaji was the chairman during that period. So R.A. Sarmaji, I welcome you in this particular webinar of the students, where students are the only speaker, and I and other speakers or other partners generally try to support them. And I am really very delighted to see you today, particularly your mail which you have sent about your participation in the class. So I thought that you may not be the participant of this particular class, rather you are already a experienced chartered accountant, where you can guide the students as well as say a few words also and bless them. So R.A. Sarmaji, I invite you to please say a few words, whatever you feel better. Good. Thank you, Bhupenderji. It's my pleasure to be with you and dear students who are the future of our profession. And it is really a remarkable job you are doing. Every Saturday you are doing a different topics, and the topics are very relevant and important. On this topic, I was studying the handbook issued by Institute of Chartered Accountant just now. And they referred a case, very typical case, that if a doctor gets free medicines sitting in a hospital, then it is correct to be treated as a perquisite in the hands of hospital first, thereafter in the hands of the doctor. So this chain I could not perceive. Let us discuss with the speakers and all amongst you. Then we will decide how to deal with such type of issues. Correct. And I wish all your webinar a very good success and enriching the knowledge of the students as well as we also. Thank you, Bhupenderji. Thank you. Yeah. So now I invite all the student speakers to take their presentations forward. Good afternoon, everyone.
Today our class is going to be on the topic of treatise on section 194 under Income Tax Act 1961. But before that, let us know what is TDS. As per the Income Tax Act, has incorporated a system under which under this system of deduction, at the point of generation, tax has to be deducted at the point of generation or origin of income only, where the payer has to deduct tax before payment of whatever the payment he is doing to the recipient. Like an example, if an payer has to pay 100 rupees to a recipient, so उससे पहले अपना TDS deduct कर लेगा और TDS deduct करने के बाद जो बची हुई amount है वो उसे recipient को pay करेगा और जो TDS वो deduct करता है वो उसे वो government को on the behalf of recipient वो जमा करा देता है and the recipient वो उस TDS को आगे जाके अपने ITR के अंदर claim कर सकते हैं. Presently डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन से TDS के जो अलग अलग टाइप ऑफ कैटेगरी ऑफ पेमेंट पे यूज करते हैं, जैसे सैलरी इसके लिए हमारे पास 192 है सेक्शन, इंटरेस्ट के लिए हम 194 I यूज करते हैं, कमीशन और ब्रोकरेज अंडर सेक्शन 194 H, प्रोफेशनल फीस रॉयल्टी अंडर सेक्शन 194 J. हम सब ने ये सारे सेक्शन अपने अपने क्लाइंट बेसिस पे देखे होंगे. हु इज डिडक्टर एंड अ डिडक्टी. अब इसमें डिडक्टर और डिडक्टी होते कौन है? जो पर्सन जो पेमेंट कर रहा है, who is making the payment, either वो इंटरेस्ट हो, कमीशन हो, रेंट हो, कुछ भी हो, वो करेगा TDS को डिडक्ट, इसलिए वो होगा डिडक्टर. और जो रेसिपिएंट है, जो इन सब पेमेंट्स को रिसीव करेगा, वो होगा डिडक्टी, जिसका TDS पहले डिडक्टर डिडक्ट करके जमा करा देगा, जिसे वो बाद में अपने ITR के अंदर क्लेम कर सकता है. सेक्शन 194 R, TDS ऑन बेनिफिट्स और परचेजेस. बिफोर गोइंग फर्दर इनटू दिस टॉपिक, आप में से किसी ने भी अभी तक अपने क्लाइंट बेसिस पर 194 R देखा है? अब तक हमने मोस्टली 194 J, 194 I, H, 194 C पर कॉन्ट्रैक्ट. अब एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस हुआ है अंडर इनकम टैक्स एक्ट, सेक्शन 194 R, TDS ऑन बेनिफिट्स ऑफ परचेजेस. अब इससे पहले कि 194 R क्या है, इससे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि 194 की हमें नीड क्यों थी. By section 194 R, अब मोस्टली हम सब ने इनकम टैक्स में पढ़ा है कि बिजनेस हाउसेस अपने एम्प्लॉयज को अपने एम्प्लॉयज या बिजनेस पार्टनर या डिस्ट्रीब्यूटर हर किसी को परचेजेस का बेनिफिट देते हैं एज पार्ट ऑफ देयर बिजनेस प्रोफेशन. तो वो लोग क्या करते हैं, जो भी एक्सपेंसेस कर रहे हैं उन सबको क्लेम कर लेते हैं अंडर सेक्शन 37 जो हम इनकम टैक्स में पढ़ के आए, उसमें सभी एक्सपेंसेस का वो डिडक्शन या क्लेम कर लेते हैं एक्सपेंसेस को, उनकी वैल्यू ऑफ बेनिफिट को. बट जो ऑफर किए गए हैं वो किसके, जो भी परचेजेस या जो भी बेनिफिट्स है वो जो भी ऑफर किए गए हैं वो रेसिपिएंट्स के हाथ में टैक्सेबल होते हैं. बट प्रॉब्लम ये कि गवर्नमेंट के पास कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे हम इस सारे ट्रांजैक्शंस को ट्रैक कर सके कि वो परचेजेस जिस भी एम्प्लॉय को या पार्टनर को मिले हैं उसने उसे अपनी इनकम का पार्ट बताया या नहीं बताया. सो विद द हेल्प ऑफ दिस सेक्शन 194 R, ये जो रेसिपिएंट है जिनको भी परचेजेस या फिर बेनिफिट प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो सब रिपोर्ट होंगे अंडर सेक्शन 194 R, और गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इन सब पे टैक्सेस रिकवर कर सकती है बाय द फॉर्म ऑफ TDS दैट हैव टू बी डिडक्टेड बाय द पेयर. एग्जांपल लेते हैं इसके लिए, डॉक्टर्स को कई बार कंपनीज जो बड़ी बड़ी फार्मा कंपनीज है वो डॉक्टर को फ्री सैंपल्स या ट्रेवल टिकट देती है, और ये जितनी भी सब कुछ फ्री मेडिसिन दे रहे हैं या फिर जिसकी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड या फिर टिकट दे रहे हैं सबको क्या कर लेती है, वो एक्सपेंस आउट कर लेती है अंडर सेक्शन 37 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. वी कैन नोट दैट द कॉस्ट ऑफ द बेनिफिट परक्यूजेड वो क्लेम कर ली गई है टैक्स सेविंग के लिए, वहाँ पे अगर वो लोग उसको एक्सपेंस में क्लेम कर लेंगे तो उनकी टैक्स सेविंग होगी, उनका प्रॉफिट कम आएगा तो उनकी टैक्स सेविंग होगी. बट द अंडरलाइंग आइडिया वॉज टू गेट दीज बेनिफिट रिपोर्टेड एंड प्रमोट. अब 194 R में क्या होगा, जितने भी ये परक्यूजेड कंपनी दे रही है वो सब उन्हें रिपोर्ट करने पड़ेंगे, उन सब पे सेक्शन 194 R में TDS काटना पड़ेगा. इन केस वेयर द बेनिफिट इज होली इन काइंड ऑफ पार्शली इन कैश, मोस्टली क्या होगा, अगर आपको TDS काटना है तो TDS आप कैश, अगर मैं किसी परक्यूजेड दे रहा हूँ अगर वो कैश में हुआ तो उस जगह तो मेरे लिए TDS काटना बहुत आसान है, बट अगर मैं परक्यूजेड के रूप में कोई ऐसी चीज दे रहा हूँ तो काइंड है तो वहां मैं TDS कैसे काटूंगा. तो वहां पे हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव ये है, डिडक्टर इज रिक्वायर्ड टू एंश्योर दैट टैक्स रिक्वायर्ड टू बी डिडक्टेड हैज बीन पेड बाय द रेसिपिएंट. वहां पे रेसिपिएंट की लायबिलिटी हो जाएगी कि जितना भी उस परक्यूजेड के ऊपर टैक्स बन रहा है
वो उसे खुद पे करे एज एन एडवांस टैक्स, और जो भी वो पे करेगा उसका चालान उसे डिडक्टर को देना पड़ेगा, जिससे डिडक्टर कंफर्म हो जाएगा कि इस परक्विजिट पर टैक्स जमा हो गया। और इसके अलावा एक और ऑल्टरनेटिव आपके पास ये है कि द बेनिफिट प्रोविडेंट फंड डिडक्ट टैक्स अंडर सेक्शन 194 ऑफ द केस ऑफ द गवर्नमेंट। जहाँ अगर हमारे पास एक ऐसी सिचुएशन आती है कि सामने वाला खुद पे करके हमें चालान नहीं दे रहा है, तो वहाँ हम खुद पे करेंगे और जो हम टीडीएस पे कर रहे हैं उसे भी हम परक्विजिट का पार्ट मानेंगे। ओवरऑल लाइक एन एग्जांपल, अगर 100 रुपीज के परक्विजिट है और जिसपे 10% टीडीएस कटना चाहिए था, तो उस 10% टीडीएस को भी हम परक्विजिट का ही पार्ट मानेंगे। फर्दर हम इस पीपीटी के अंदर हम आपको आगे जाके समझाएंगे कि उसकी किस तरह एंट्री पास होगी और किस तरह के सिनेरियो होंगे। सो बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो आपका जैसे आपने जो परक्विजिट दिया दैट इज इनटू ए काइंड, है ना, वो कैश तो आप दे नहीं रहे हो, तो इस सिचुएशन में कोई टैक्स कैसे काटेगा? हमने उसको टैक्स का पेमेंट तो देना नहीं है, पूरा का पूरा एक कोई आइटम देना है, सपोज एक लैपटॉप गिफ्ट दे दिया या कोई एसी गिफ्ट दे दिया या कोई दूसरा आइटम गिफ्ट दे दिया, सो इट इज ऑब्वियस दैट वी कैनॉट डिडक्ट द टैक्स एज सच। तो यहाँ इन्होंने ये कहा कि before giving such reward to the recipient, the deductor should ensure that tax has been paid. Deductor को ये ensure करना होगा कि tax का जो है वो payment हो गया। तो ये जो कह रहे हैं ना चालान उसको लेना होगा, तो वो चालान किसका है कि या तो वो payee जो है जिसको ये reward दिया है, वो पे ही अपना खुद टैक्स जमा करा दे, he should ensure that the tax is being deposited by that payee, और या फिर उसके ऊपर जितना भी टैक्स बनता है उसका पेयर खुद अलग से टैक्स जमा कराए। तो जैसे मान लीजिए कि आपने एसी का उसको रिवार्ड दिया या लैपटॉप का रिवार्ड दिया विच इज से ऑफ द वैल्यू ऑफ ₹40,000, तो वो अपने जो डिडक्टी है या जो जिसको आपने पेमेंट किया जो पे ही है जो रिसिपिएंट है उसको बोलेगी यार ₹4,000 आप जमा करा दो और उसके बाद मेरे से ये लैपटॉप लेके जाओ या एसी लेके जाओ। तो दिस इज वन वे ऑफ डिपॉजिटिंग द टैक्स, और बिफोर ही गिव द टीवी और लैपटॉप टू दैट पर्टिकुलर रिसिपिएंट, वो उससे चालान ले ले जो ये सभी बात कर रहा है कि इसका चालान उसको लेना चाहिए या टैक्स जमा हो गया है, या फिर वो अपने पॉकेट से टीवी भी देवे और साथ में ₹4,000 टैक्स डिपार्टमेंट को भी देवे, अपने पॉकेट से वो ₹4,000 जमा कराए इन द हैंड्स ऑफ एडमिट कॉलेज टू द अकाउंट ऑफ द गवर्नमेंट, है ना। तो पहले वाले केस में क्या हो गया, उसको जो बेनिफिट गया वो 40,000 गया है, दूसरे वाले केस में क्या हुआ कि 40,000 तो उसको बेनिफिट गया और 4,000 उसने टैक्स काट के और सरकार को जमा कराया, तो ₹44,000 हुआ टोटल बेनिफिट, 44,000 पास हुआ है। इसका तीसरा तरीका ये भी हो सकता है कि वो ₹4,000 अपनी बुक्स में रिकवरेबल बता के और उससे वापस पेमेंट ले। सो देयर आर वेरियस सिनेरियोस जो कि इस पर्टिकुलर प्रोविजन में हो सकते हैं विथ रेफरेंस टू कितने अमाउंट पे टैक्स कटना चाहिए, कौन जमा करा रहा है, तो क्या सिचुएशन है ना। तो ये सब अपन वन बाय वन डिस्कस करेंगे इन कोर्स ऑफ आवर एंटायर डिस्कशन। यस ओके। अब सेक्शन 194 आर डायरेक्टर के पर लायबिलिटी है, उसे टीडीएस डिडक्ट करना है बिकॉज़ जो भी वो परक्विजिट से बेनिफिट देगा वो रेसिपिएंट के हैंड पे टैक्सेबल होंगे, बट कई बार कुछ परक्विजिट से बेनिफिट ऐसे होंगे जो रेसिपिएंट के हैंड पे टैक्सेबल हो ही ना, तो क्या उस केस में भी हमें टीडीएस काटना पड़ेगा? तो आंसर इज यस। डजंट मैटर कि जो भी आप परक्विजिट दे रहे हो या बेनिफिट दे रहे हो वो रेसिपिएंट के हाथ में टैक्सेबल है या नहीं है, ये डायरेक्टर की लायबिलिटी है कि उसे उसके ऊपर टीडीएस काटना ही पड़ेगा। यहाँ पे थोड़ी एम्बिग्यूटी है, अगर अपन सेक्शन 194 आर को पढ़े तो उन्होंने उसमें लिखा है इन कोर्स ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन, है ना। तो इन कोर्स ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन अगर अपन बात करें
तो आप लोगों में से किसी ने सेक्शन 28(4) देखा होगा? देखा क्या? पढ़ा? नहीं पढ़ा? भूल गए क्या? आईपीसी से कैसे क्लियर हुआ कुणाल? एनी इनकम चार्जेबल टू बिजनेस और प्रोफेशन विच इज इन रिलेशन टू व्हाट? द वैल्यू ऑफ एनी बेनिफिट और परक्विजिट वेदर convertible into money or not arising from business or the exercise of a profession. वो पैसा, वो आपको कोई ऐसा kind में चीज मिल रही है तो वो भी taxable है as a income chargeable under the head. वो वहां पे taxable है ना? और section 194R की भी अगर देखें तो वहां पे भी उन्होंने लिखा हुआ है कि कोई perquisites, कोई benefits आप दे रहे हो in course of business or profession. तो यहाँ पे बेसिकली क्या हुआ है कि सीबीडीटी ने जो क्लैरिफिकेशन दिया है दैट इज कॉन्ट्राडिक्टरी टू व्हाट एवर हैज बीन प्रोवाइडेड इन सेक्शन 194R, है ना? ये क्या हुआ है कि इन दोनों ने आपस में डिस्कस नहीं किया है, पढ़ा रहा है अभी वो कुछ और पढ़ाएगी आप, क्योंकि इन्होंने तो प्रोविजन पढ़े और उन्होंने आगे कमेंट्री पढ़ी है. तो सेक्शन 194R के अंदर ये एक कॉन्ट्राडिक्शन है जिसमें सर्कुलर में उन्होंने कहा है कि सब टैक्स काटना ही काटना है, आपको ये देखने की जरूरत नहीं कि उसकी टैक्सेबिलिटी है या नहीं है. लेकिन अगर अपन 194R और 28(4) को साथ साथ पढ़े तो ये प्रतीत होता है कि सब इसके अंदर टैक्सेबिलिटी अंडर सेक्शन 28(4) होनी चाहिए. और उसके लिए इन्होंने यहां पे ये भी कहा है, मेमोरेंडम में भी कहा है कि हमने जो अमेंडमेंट किया है ये 28(4) के अंदर जो इनकम्स होती है उसको हम ट्रैक नहीं कर पाते, देयरफॉर दिस अमेंडमेंट हैज बीन मेड. ये मेमोरेंडम क्या है? व्हाट इज मेमोरेंडम? जब भी कोई अपन एक्ट लेके आते हैं, जब भी कोई अपन प्रोविजंस लेके आते हैं तो वो तो आते हैं फाइनेंस एक्ट में, जो अमेंडमेंट होते हैं ना वो फाइनेंस एक्ट में आते हैं, उनके एक्सप्लेनेशंस फाइनेंस एक्ट के साथ में एक मेमोरेंडम भी आता है. तो उस मेमोरेंडम में ये बात लिखी हुई जो मैं कह रहा हूं. हाउ दिस सर्कुलर, दिस क्लेरिफिकेशन इन द सर्कुलर इज कॉन्ट्राडिक्टरी टू द प्रोविजंस ऑफ इनकम टैक्स एक्ट इटसेल्फ. तो इसको कोई आगे जाके चैलेंज भी कर सकता है. अगर कोई ये कहे कि नहीं साहब, जिसको मैं पेमेंट करूं सब पे टीडीएस काटना जरूरी नहीं है, केवल इन कोर्स ऑफ बिजनेस में ही जो पेमेंट, नहीं सॉरी, जो मैं आइटम्स दे रहा हूं है ना, केवल वहीं पे ही टीडीएस काटने की जरूरत है, और तो हो सकता है ये सारे चीजें जो है आगे जाके और लिटिगेशन में जाए और लिटिगेशन में असोसिएशन में विन कि साहब आपने टीडीएस नहीं काट के ठीक किया. बिकॉज कोई भी सर्कुलर अगर है तो दैट कैन नॉट बी इन कॉन्ट्रावेंशन टू द मेन प्रोविजंस ऑफ द लॉ. ठीक है, अब आप आगे बढ़िए. फीचर्स ऑफ सेक्शन 194 आर, इट इज इफेक्टिव फ्रॉम 1 जुलाई 2022. हमारे खुद के फाइनेंशियल ईयर 2022 से 23 कोई 1 जुलाई से ये इफेक्टिव हुआ है. The new section mandates a person who is responsible for providing any benefit or perquisite to a resident to deduct tax at source 10% of the value of aggregate of value of such benefit or perquisite before providing such benefit or perquisite. So, इसके अंदर mandate क्या कहा गया है कि जो भी वो करेगा to a resident, उसे उस पर 10% टैक्स काटना पड़ेगा ऑन द वैल्यू ऑफ परक्विजिट या एग्रीगेट वैल्यू ऑफ सच बेनिफिट या परक्विजिट. टीडीएस अप्लाई इररेस्पेक्टिव ऑफ वेदर परक्विजिट कन्वर्टेबल इन मनी और नॉट. ये जरूरी नहीं है कि हम जब कैश में कोई बेनिफिट या परक्विजिट दे रहे हैं तभी टीडीएस की लाइबिलिटी आएगी. ऐसा हमने पहले वाले एग्जाम्पल में देखा, अगर हम काइंड या कैश कुछ भी दे, टीडीएस की लाइबिलिटी दोनों के अंदर ही होगी. यहाँ पे भी एक कॉन्ट्राडिक्शन है ना, वो अभी ये ऐसा बोलेगी कि सारा टॉपिक तो मैंने ले लिया सर, तो बाद में डिस्कस करेंगे. वैल्यूएशन ऑफ बेनिफिट ऑफ परक्विजिट, अब जो भी ये बेनिफिट या परक्विजिट देंगे तो उसका अपन वैल्यूएशन कैसे करेंगे? इसकी वैल्यूएशन होगी फुड बी बेस्ड ऑन फेयर
मार्केट वैल्यू ऑफ द बेनिफिट, जो भी वो बेनिफिट प्रोवाइड करवा रहे हैं उसकी जो भी फेयर मार्केट वैल्यू होगी उसके ऊपर उसकी वैल्यूएशन होगी, एक्सेप्ट इन दो केसेस के अलावा में उसकी फेयर मार्केट वैल्यू को ना लेके हम दूसरी वैल्यूज को लेंगे। फर्स्ट जो भी वो जो प्रोवाइडर है, बेनिफिट प्रोवाइडर है, उसने वो बेनिफिट या परचेज किए गए, जो भी उसकी परचेज प्राइस होगी उसे हम उसकी वैल्यू मानेंगे बेनिफिट या परचेजिट की। अदरवाइज कोई भी अगर मैन्युफैक्चरर है जो बेनिफिट या परचेजिट प्रोवाइड करा रहा है, वो उस बेनिफिट या परचेजिट के लिए जो पैसा अपने कस्टमर से चार्ज करेगा वो हम उसकी वैल्यू मानेंगे। लाइक एन एग्जांपल में अगर कोई मोबाइल ओनर है, मोबाइल मैन्युफैक्चरर है, उसने अगर अपने एम्प्लॉयज को मोबाइल दिया एज अ परचेजिट, तो वो उस मोबाइल की वैल्यू जो अपने कस्टमर्स को मार्केट में बेचता वही वैल्यू हम उस परचेजिट की उस केस में लेंगे, उसके ऊपर उसके ऊपर भी आपको टीडीएस काटना पड़ेगा। कोई मैटर नहीं करता अगर आप रेवेन्यू नेचर का कोई काइंड देते हो या कैपिटल नेचर का, टीडीएस की लाइबिलिटी चाहे वो कैश हो, काइंड हो या कैपिटल एसेट हो, सबके ऊपर आपको 194 आर के अंदर टीडीएस काटना ही है। एप्लीकेबल डेट एंड थ्रेशोल्ड लिमिट, एज वी ऑल नो 194 आर इफेक्टिव हुआ था फ्रॉम 1st जुलाई 2022। अब जो भी बेनिफिट 30 जून से पहले दिए गए हैं वो उसके ऊपर टीडीएस की कोई रिडक्शन की लाइबिलिटी नहीं है। मतलब 30 जून से पहले जितना भी परक्यूजिट या बेनिफिट प्रोवाइड किया गया है बाय द प्रोवाइडर उसके ऊपर कोई भी टीडीएस नहीं कटेगा, सब्जेक्ट टू डिडक्शन अंडर द थ्रेशोल्ड लिमिट ऑफ 20,000। इसके अंदर लिमिट कितनी है? 20,000। मतलब अगर एक बेनिफिट प्रोवाइडर 20,000 तक के बेनिफिट या परक्यूजिट प्रोवाइड करवाता है तो उसके ऊपर टीडीएस काटने की कोई लाइबिलिटी नहीं है। बट अगर वो लिमिट 20,000 के ऊपर चली जाएगी तो उसे एग्रीगेट वैल्यू पे टीडीएस काटना पड़ेगा। बट जब हम इस लिमिट को कैलकुलेट करेंगे 20,000, तो हम सिर्फ वो परक्यूजिट नहीं लेंगे जो 1 जुलाई के बाद का है, हम उन परक्यूजिट को भी अपने कैलकुलेशन में लेंगे जो 1 अप्रैल से 30 जून तक उसने अपने परक्यूजिट प्रोवाइड करें हैं, उनको भी अपने थ्रेशोल्ड लिमिट की कैलकुलेशन के लिए यूज करेंगे, बट उनके ऊपर टीडीएस नहीं कटेगा। टीडीएस सिर्फ 1 जुलाई के बाद वाले पे ही कटेगा। The shall not apply if the benefit is being provided to a government entity. वहीं अगर ये परक्यूजिट या बेनिफिट हम किसी गवर्नमेंट एंटिटी या किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल को देते हैं तो उसके बेसिस पे उस समय हमें कोई भी टीडीएस काटने की हमारी लाइबिलिटी नहीं। यहाँ पे एक और चीज है जो ये इस सेक्शन के प्रोविजन है कि आपको टीडीएस काटना पड़ेगा 20,000 से ऊपर 1 अप्रैल के बाद, ये सारे के सारे 1 जुलाई 2022 के बाद वो सब इंडिविजुअल और एचयूएफ के ऊपर नहीं लागू होंगे अंटिल जब तक उनकी जो टोटल सेल्स है, जो उनकी ग्रॉस रिसिप्ट है वो 1 करोड़ के ऊपर नहीं जाती। अगर उनकी टोटल सेल किसी भी इंडिविजुअल की या किसी भी एचयूएफ की ग्रॉस रिसिप्ट या सेल 1 करोड़ के अगर अंदर अंदर है तो उसको इस प्रोविजन को 194R का प्रोविजन उसके ऊपर हिट नहीं होगा। 1 करोड़ इन केस ऑफ बिजनेस एंड 50 लाख इन केस ऑफ प्रोफेशन ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर इमीडिएटली प्रीसीडिंग द फाइनेंशियल ईयर, मतलब लास्ट फाइनेंशियल ईयर में अगर उसकी बिजनेस से 1 करोड़ से कम है, प्रोफेशन से 50 लाख से कम है तो उसके ऊपर 194R के प्रोविजन हिट नहीं होंगे। एचयूएफ किसी और को इस तरीके की गिफ्ट्स दे रहे हैं in course of their business and if they do not have these turnovers 1 crore and 50 lakhs then these provisions will not apply. So ye kul mila ke abhi kyunki ye 22-23 ke andar these transactions were affected, so is bar aap jab bhi audit karo to ho sakta hai ki is tarike ke koi bhi kisi ne gifts diye hain, samples diye hain ya koi kuch award kiya hai, so then you need to check whether tax has been deducted or not. This was the first year. Okay. हमारे पास यहाँ पे एक illustration है. Benefits provided to a resident up to 30th June is rupees 5,000. और 30 जून के बाद उसको benefit provide किए गए हैं from 1st July to 31st March को 18,000 के. इस केस में आपके हिसाब से क्या TDS कटना चाहिए?
TDS किस अमाउंट पे कटेगी? तो शैल बी डिडक्टेड ऑन द अमाउंट ऑफ 18,000 बिकॉज़ जो 30 जून तक के हमारे 5,000 का है उस पे हम TDS नहीं काटेंगे, 20,000 उसे हम कैलकुलेट करने के लिए 5,000 को यूज करेंगे, तो वहां पे 23,000 हो जाएगा, वो 23,000 से ऊपर गया तो हमारी लायबिलिटी आ जाएगी, पर TDS कटेगा ऑन 18,000. नेक्स्ट, हमने बेनिफिट प्रोवाइड किए एक रेसिडेंट को मोर देन 20,000 अप टू 30 जून, और फिर हमने 31 जुलाई से 60,000 के करे, तो इसके अंदर TDS कटना चाहिए नहीं कटना चाहिए और किस अमाउंट पे कटेगा? 60,000 पे. हमारे 30 जून से पहले 20,000 की लिमिट आई है नहीं आई है, हमारा जो TDS कटेगा वो 1st ऑफ जुलाई से ही कटेगा. इसमें 60,000 के बेनिफिट प्रोवाइड किए गए हैं और फिर 1st जुलाई से कोई भी बेनिफिट प्रोवाइड नहीं किया गया, तो इसके ऊपर कोई भी TDS नहीं कटेगा क्योंकि हमारी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो तो पार हो चुकी है, बट जिस अमाउंट पे TDS कटना चाहिए था वो हमारा 1st जुलाई के बाद होना चाहिए था, बट वो हमारे पास पैसा कोई अमाउंट नहीं है तो TDS भी नहीं कटेगा. अब यहाँ पे एक केस है, रमेश बाबूलाल शाह वर्सेस CIT. अब जो केसेस आ रहे हैं ना वो थोड़ा सा वो केसेस हैं जहाँ पे डिफरेंट सिनेरियो में एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन को परक्विजिट्स या बेनिफिट्स माना गया है फॉर द पर्पस ऑफ सेक्शन 28(4). तो ये वन बाय वन कुछ केसेस बताएंगे कि कैसे केस में ये परक्विजिट्स भी हो सकता है, तो एक बार आप डिस्कस करो. लेकिन नॉर्मल हमारे डे टू डे लाइफ में ऐसे केसेस होते हैं, तो जब ऐसे केसेस होंगे तो हमें लगेगा नहीं कि ये भी कोई बेनिफिट या परक्विजिट हो सकता है, बट एक्चुअली में इन सब केसेस के अंदर इन सब जो इनका जजमेंट आया उनमें इन्हें परक्विजिट या बेनिफिट माना गया है. लाइक इस केस में क्या हुआ, एंटर्ड इनटू एन एग्रीमेंट विद ए फॉर परचेज ऑफ प्लॉट ऑफ लैंड एंड सर्टेन अमाउंट वाज पेड एज पनिशमेंट, मतलब एक प्लॉट खरीदने के लिए हुआ एक सेटलमेंट जिसके अंदर तो कुछ अमाउंट जो है स्टार्टिंग में दिया गया, जो हम लाइक हमारे नॉर्मल कोर्स में हम देखते हैं ना कि एक इररिकवरेबल अमाउंट हम देते हैं ये वो है. हाउएवर पोजीशन ऑफ लैंड वाज नॉट गिवन टू असेसी एंड सेलर एंटर्ड इनटू अनदर एग्रीमेंट विद थर्ड पार्टी, बट प्रॉब्लम क्या हुआ, सेलर ने पहले एडवांस ले लिया बट वो किसी थर्ड पार्टी के साथ उसने एक और एग्रीमेंट कर लिया फॉर द सेल ऑफ असेसी फाइल सूट इन व्हिच अ कंसेंट डिग्री वाज पास्ड एंड पर्संस ऑफ सर्टेन अमाउंट वाज पेड टू असेसी, वो ये उसने केस फाइल किया और उसके अंदर एक कंसेंट डिग्री वाज पास. कंसेंट डिग्री में क्या होता है, आप नॉट गिल्टी और कोई लायबिलिटी भी नहीं होती, मतलब गिल्टी इन केस ऑफ क्रिमिनल केस और नॉट लायबिलिटी इन केस ऑफ सिविल केस, ये दोनों ही नहीं होती. इसमें एक कुछ अमाउंट जो है वो कोर्ट ने कहा कि जो सेलर था प्लॉट ऑफ लैंड उसे देना पड़ेगा असेसी को. On appeal, it was held that such sum received in persons of liable to tax as benefit or perquisite. तो जो बोला गया था कोर्ट, जो कोर्ट ने पैसा देने के लिए बोला है उसको भी हम perquisite या benefit मानेंगे. Normally अगर हमें कोई scenario बता रहा तो हम बोलते हैं कि perquisite और benefit के हिसाब से हुआ, बट इस केस में जो एंड में इसका जजमेंट आया था उसके हिसाब से इसे भी हम perquisite या benefit मानेंगे. तो वापस यहाँ पे वही सवाल पैदा हो जाता है कि साहब क्या ये परक्विजिट और बेनिफिट इज ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ बिजनेस और नॉट. तो वो जो सामने वाला पेमेंट कर रहा है वो ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ बिजनेस और प्रोफेशन नहीं कर रहा है तो टैक्स देने की जरूरत नहीं, टैक्स डिडक्ट करने की जरूरत नहीं. पर समहाउ इफ इट इज एस्टैब्लिश्ड कि साहब उसका बिजनेस ही प्लॉट का सेल और परचेज करना है ना, और उसका भी है, तो देन इट कैन बी ए perquisite in course of business or profession. तो of course ये जैसा मैंने explain किया ना, ये झगड़े के काम हो सकते हैं, but we have to have this particular knowledge कि साहब इसमें अगर चाहे तो अपन tax का deduction नहीं भी कर सकते. Next we have the following case of CIT versus Ramaniam Homes Private Limited Madras. The amount representing principal loan paid by bank under one-time settlement scheme would constitute under income falling under section 29(4) relating to value of any benefit or perquisite. वो ये कि कभी-कभी जब हम किसी बैंक से लोन लेते हैं
और अगर हम उसको एक वन टाइम सेटलमेंट बोलते तो बैंक हमें कुछ कंसेशन देती कि लाइक आपका अगर बैंक का आउटस्टैंडिंग अमाउंट है 5,50,000 और अगर हम बैंक को बोलते कि इसी अमाउंट को या तो मैं 3 साल में दूँ बाय द वे ऑफ ईएमआई या अगर मैं वन टाइम सेटलमेंट में आपको 5 लाख बैंक लेने के लिए तैयार हो गया तो जो 50,000 की हमारे पास सेविंग हुई जो हमें बेनिफिट मिला उसे भी हम परक्विजिट का पार्ट मानेंगे। बट एज सर ने पहले ही बताया कि ये भी वो ये एक थोड़ा कॉन्ट्रडिक्टिंग हो जाएगा कि ये प्रोफेशन या बिजनेस का पार्ट है या नहीं। यहाँ पे चीज अलग है। अब आप बताओ कि ये क्या इसके ऊपर टैक्स कटना चाहिए या नहीं कटना चाहिए। बैंक ने एक वेवर किया है वन टाइम सेटलमेंट के दौरान और ये कहा कि साहब आपको जो 1 करोड़ रुपए का पेमेंट करना था उसकी जगह आप 60 लाख का ही पेमेंट करिए। 40,000 इज वेव बेनिफिट हो गया टू दी लोनी जो बोरोवर है उसको बेनिफिट हुआ। इसका मतलब कुछ परक्विजिट हुआ उसको है ना। फिर मैं अभी उसकी स्पीच को वो करूंगा वापस रिवाइज करवा देगी वो ठीक है। तो सबसे पहले तो एक सवाल आता है कि क्या परक्विजिट्स कैश में होना चाहिए या काइंड में ही होना चाहिए। ये भी एक सवाल है। तो इन्होंने क्या करा कि सेक्शन 194(r)(1) में तो ये लिखा है कि सब इट शुड बी ए परक्विजिट वेदर और नॉट कन्वर्टेबल इनटू मनी ठीक है वहां तो वो लिखा है और नीचे प्रोविजो में ये लिखा है कि इट कैन बी इन कैश इट कैन बी पार्टली इन कैश और काइंड और इट कैन बी होली इन काइंड ऐसा उन्होंने प्रोविजो में लिखा है। एक सुप्रीम कोर्ट का केस है जिसमें 28(4) पे जिसमें ये कहा गया है कि परक्विजिट्स जो है वो दे कैन बी होली इन काइंड ओनली नॉट इन कैश। कैश में दे रहे हो तो वो परक्विजिट नहीं है वो तो सीधा पेमेंट ही है। तो अगेन इन्होंने ये कहा है कि सब प्रोविजो में ये लिखा हुआ है 194(r)(1) के प्रोविजो में ये लिखा हुआ है कि इट कैन बी इन कैश और काइंड ऑल्सो पार्टली इन कैश पार्टली इन काइंड विच इज इन कॉन्ट्राडिक्शन टू द मेन प्रोविजन सेक्शन 194(1) में क्या लिखा हुआ है r1 में क्या लिखा हुआ है उसके कॉन्ट्राडिक्शन में नीचे बात लिखी हुई है। तो ये प्रोविजो भी गलत है क्योंकि प्रोविजो जो है वो जो वहां पे लिखा हुआ है उसके बियॉन्ड ट्रेवल नहीं कर सकता है। जो मेन प्रोविजन में लिखा हुआ है उसके बियॉन्ड नहीं जा सकता है। सो देयर कैन नॉट बी एनी मेन प्रोविजन। तो एक बात तो ये होगी ये जो लोन वाला केस है इसमें आपका क्या व्यू है। उसने उसने वेवर किया तो उसको बेनिफिट तो हो गया ना और इसमें कोई काइंड में तो कुछ दिया ही नहीं। ये तो जो उसने ऑलरेडी ले रखा था उसका अब पेमेंट नहीं कर रहा है। सो अकॉर्डिंग टू मी इट इज अदरवाइज नॉट ए परक्विजिट और बेनिफिट। और सीबीडीटी ने भी इसका एक क्लेरिफिकेशन दिया है। सीबीडीटी ने क्या किया कि पहले जो जून 2000 उसमें तो उन्होंने ये लिख दिया कि साल इसके ऊपर भी टैक्स का डिडक्शन होना चाहिए। बट देन इन September 2022 दे हैव कम आउट विद अनदर क्लेरिफिकेशन इन द अनदर सर्कुलर नंबर 18 वेयर इन दे हैव सेड दैट टैक्स कैन नॉट बी डिडक्टेड ऑन सच वेवर ऑफ लोन। आगे चलो नेक्स्ट केस है हमारे पास सीआईटी वर्सेस राम कृपाल त्रिपाठी 1980 अलाहाबाद in which there a car was given to an assessee by his disciple who had been benefited from his preaching. The value of car was held to be taxable in the hand of the assessee being a receipt from the exercise of the vocation carried on by him. Matlab ek disciple ne apne like ek assessee ko car mili from his disciple same profession of business not in the same profession matlab uske profession hai business ke sath mein to us car ki value ko bhi ek benefit or perquisite mana jayega ठीक है। बट अगेन बिजनेस और प्रोफेशन के उसमें है या नहीं है देखने की बात है। प्रोवाइडेड टू डायरेक्टर ऑफ अ कंपनी इसमें वी हैव टू केसेस। फर्स्ट डीएम नटवरलाल वर्सेस सीआईटी 1986 बॉम्बे इन टर्म्स ऑफ एन एग्रीमेंट विद द प्रमोटर शेयर्स। हम सब ने पढ़ा था कि डायरेक्टर्स को शेयर एलोकेटेड होता है इफ दे आर टर्म्स विद द प्रमोटर।
तो जो शेयर्स रिसीव होंगे डायरेक्टर को उसे भी एक बेनिफिट या परक्विजिट माना जाएगा डायरेक्टर्स के लिए, उस पर भी टीडीएस कटना। अब लाइक यहाँ पे टीडीएस कटना चाहिए वो नहीं, बट उसको भी बेनिफिट या परक्विजिट माना जाएगा। प्लस जैसे सर ने स्टार्टिंग में कहा था कि हमें डायरेक्टर रेम्यूनरेशन की भी वर्किंग होती है अंडर सेक्शन 195, तो हमें वो भी देखना 197, उसके अंदर भी हमें देखना पड़ेगा कि ये परक्विजिट और ये जो बेनिफिट है उसके रेम्यूनरेशन का पार्ट होगा, तो वो उसके रेम्यूनरेशन की जो वर्किंग हो उसकी उसके अंदर इसको भी कंसिडर करना पड़ेगा। सीआईटी वर्सेस सुब्रता रॉय अलाहाबाद 2016, जहाँ पे अगर डायरेक्टर्स को रेंट फ्री अकोमोडेशन फर्नीचर फिक्चर ये सब दिया जाता है तो उसे भी हम परक्विजिट या बेनिफिट मानेंगे अंडर सेक्शन 28। Not 28-4, वो that can be as part of their salary also. But see, ये जितने भी case laws इन्होंने यहाँ दिए हैं ना, they are to just give an idea कि perquisites क्या हो सकते हैं, benefits क्या हो सकते हैं, for the purpose of section 28-4. ये जरूरी नहीं है कि ये सारे 28-4 में ही ultimately जाके fall होंगे, so far as section 194R is concerned. उसके लिए फिर आपको जो भी matter होगा वो independently examine करना होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन अराइज होता है कि हम कई बड़ी बड़ी कंपनी सेल्स डिस्काउंट, कैश डिस्काउंट, रिबेट देती है अपने कस्टमर को, तो एक तरीके से वो भी बेनिफिट और परक्विजिट्स होते हैं, तो क्या उसके ऊपर भी टीडीएस 194R के प्रोविजन हिट होंगे और क्या टीडीएस काटने की लाइबिलिटी आएगी या नहीं? लॉजिकली ये सारे परचेज में मिलते हैं, परचेज करते समय अगर डिस्काउंट मिला तो वो बेनिफिट है, सेल्स करते समय अपने कस्टमर्स को देते हैं हम ये बेनिफिट। This is applicable on TDS under section 194R. It's applicable on all forms of benefit or perquisite. Tax is required to be deducted. But problem ये आती है कि अगर मैं मेरे customers को benefit provide करा रहा हूँ under the head of sales discount या cash discount, तो मैं उनका TDS काटूंगा तो वहाँ पे थोड़ी difficulty आ जाएगी। Because अगर मैं किसी को discount देता हूँ और उस पर अगर TDS काटूंगा तो कोई normally customer उसके लिए agree नहीं करता है। To remove such difficulty, it is clarified that no tax is required to be deducted under the act on sales discount, cash discount and rebates allowed to customer. Agar inme se kuch bhi customers ko allow kiya ja raha hai to is benefits ke upar under section 194R TDS nahi katega. Same in the case of free samples. Kai sari companies kehti hai na ki bade shampoo pe choti tel ki ye sab free samples deti hai, us pe bhi 190 wo bhi ek tarike se benefit hi provide kar rahi hai kind mein, but uske upar bhi 194R के प्रोविजन हिट नहीं होंगे। इन सब केसेस में 194R के अंदर टीडीएस डिडक्ट नहीं होगा। द फॉलोइंग आर सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ बेनिफिट्स ऑफ परक्विजिट ऑन व्हिच टैक्स इज रिक्वायर्ड टू बी डिडक्टेड अंडर सेक्शन 194R, पर इन केसेस के अंदर टीडीएस डिडक्ट होना कंपलसरी है। व्हेन अ पर्सन गिव्स इंसेंटिव्स, इंसेंटिव दे रहा है अदर देन डिस्काउंट रिवॉर्ड इन द फॉर्म ऑफ कैश काइंड सच एज कार, टीवी, कंप्यूटर, गोल्ड कॉइन या मोबाइल फोन, इस तरह के अगर इंसेंटिव दे रहे हैं तो उसके ऊपर आपको टीडीएस काटना जरूरी है। डिस्काउंट के ऊपर नहीं, बट अगर आप इस तरह के इंसेंटिव दोगे तो व्हेन अ पर्सन स्पॉन्सर अ ट्रिप फॉर द रेसिपिएंट, अगर हम कभी कभी होता है ना आपको एक ट्रिप स्पॉन्सर हुई है, इस तरह का अगर कोई बेनिफिट देता है क्रूज ट्रिप इन सब चीज़ों के लिए, उस बेनिफिट पे टीडीएस काटना जरूरी है। एंड व्हेन अ पर्सन प्रोवाइड फ्री टिकट फॉर एन इवेंट, कभी कभी आपको लगता है ना कि लाइक अभी हुआ था आईपीएल के टाइम पे बहुत सारे लोगों को मिला था कि आपको फ्री टिकट मिलेगी आईपीएल के पवेलियंस की, सब इस तरह के अगर आप बेनिफिट कोई कंपनी दे रही है भी आप टीडीएस काटना जरूरी है। सिर्फ डिस्काउंट, रिबेट या फ्री सैंपल वाले केसेस जो होंगे, कैश डिस्काउंट या सेल्स डिस्काउंट, उन केसेस पे 194R की प्रोविजन हिट नहीं होंगे, बाकी इन केसेस के अंदर आपके 194R की प्रोविजन हिट होंगे। अब एक सिचुएशन समझिए, suppose there are two companies who has transaction between each other, है ना? और because of that business relationship, एक कंपनी ने दूसरी कंपनी को कहा कि साहब ये लीजिए 100 tickets of IPL, ठीक है? तो tax होना चाहिए, है? क्यों? नहीं, टिकट देना उस अभी कोई कंपनी है मैन्युफैक्चरर ऑफ से केमिकल है और उन्होंने अपनी कोई स्कीम के तहत किसी को एसी बांट दिया या वो बांट दिया, इसका मतलब यू आर नॉट गेटिंग क्लैरिटी ऑन दिस, है ना? जरूरी नहीं है कि वो जो रिवार्ड देवे वो वही देवे जो उसका खुद का बिजनेस है।
इट मे बी सम अदर रिवॉर्ड ऑल्सो. ठीक है, तो ये लेकिन अभी 100 टिकट्स दे दिए लेकिन पता चला कि 100 में से केवल 50 यूटिलाइज हुए, बाकी 50 यूटिलाइज ही नहीं हुए, तो क्या होगा? Whether it will be considered as perquisite. कंपनी तो अलग है, लाइक अंडर सेक्शन 37 उसके लिए उसको लाइक एक्सपेंस क्लेम कर ही लेगी ना. कंपनी ने तो 100 टिकट दे दिए उसको, सो दे हैव प्रोवाइडेड द बेनिफिट बट दे हैव नॉट यूज्ड, सो दिस इज आल्सो पॉसिबल. तो ये कॉम्प्लिकेशंस आने वाले हैं, इतना आसान नहीं है क्योंकि सामने वाले ने तो उस इनकम को यूज ही नहीं किया यार, मेरे यहाँ तो 100 तो लोग ही नहीं है, मैं किनको दूंगा. ओके, अब इट इज फर्दर क्लेरिफाइड दैट दीस बेनिफिट्स या परक्विजिट जो हम किसी भी एम्प्लॉय को, ओनर को या डायरेक्टर को दे रहे हैं या किसी भी रेसिपिएंट को भी नहीं है, वो रेसिपिएंट उसे खुद यूज करे. माइट बी देयर रिलेटिव हु इन देयर इंडिविजुअल कैपेसिटी मे नॉट बी कैरिंग ऑन बिजनेस और एक्सप्रेसिंग अ प्रोफेशन. माइट बी उनके कोई रिलेटिव हो जो कोई बिजनेस या प्रोफेशन का पार्ट भी नहीं हो, स्टिल टीडीएस कटना जरूरी है क्योंकि हमने रेसिपिएंट को दिया है. अब उसको यूज रेसिपिएंट करे या कोई और, डजंट मैटर, टीडीएस फिर भी कटेगा और ऑन दी हैंड्स ऑफ रेसिपिएंट ही कटेगा. If they the dealer conference to educate the dealers about the products of the company. अब यार इसे भी हम benefit या perquisite मानेंगे. जैसे अभी एक dealer conferences होती है जहाँ पे company अपने सारे बड़े-बड़े dealers को बुलाती है. तो क्या उस case में भी हम इसे benefit या perquisite मानेंगे? तो इन cases के अंदर भी कोई ये जो 6 points है, इन cases के अंदर हम इसे benefit या perquisite नहीं मानेंगे. कौन-कौन से? अगर मान लो conference के लिए कराई गई है क्योंकि कोई नया product launch हो रहा है, या कॉन्फ्रेंस इसलिए कराई गई है कि हमारा प्रोडक्ट दूसरे कंपनी के प्रोडक्ट से क्यों बेटर है, तो यानी कि अपने प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज देने के लिए बुलाई गई है, तो उसको बेनिफिट या परक्विजिट हम नहीं मानेंगे. ऑर्डर, अगर हमें डीलर्स या कस्टमर्स के ऑर्डर लेने हैं उसके लिए कॉन्फ्रेंस करिए, तो वो भी कोई बेनिफिट या परक्विजिट के अंदर नहीं आएगा. सेल्स टेक्निक, अगर कोई नई नई सेल्स टेक्निक दिखानी है या कुछ सिखानी अपने उनको डीलर्स या कस्टमर्स को, तो उसको भी हम नहीं मानेंगे. उनकी क्वेरीज को सॉल्व करना है तो वो भी हमारी बेनिफिट या परक्विजिट का पार्ट नहीं होगा. या फिर अपने अकाउंट्स को रिकंसाइल करना है कि मोस्टली एक दिन सारे डीलर्स के साथ मिलके कंपनी के बुक में क्या बैलेंस है, डीलर्स के बुक में क्या, तभी हमारी बेनिफिट या परक्विजिट का पार्ट नहीं होगा. तो इन सब केसेस के अंदर कोई टीडीएस की लायबिलिटी आएगी नहीं क्योंकि हम ये बेनिफिट या परक्विजिट माने ही नहीं जाते. बट इन ओनली फॉलोइंग 3 केसेस हम इसे बेनिफिट या परक्विजिट मानेंगे. कौन से? एक्सपेंस attributable to leisure trip or leisure friends के बारे में जो करी गई है, इसके अलावा भी उनको कुछ ट्रिप वगैरह मतलब थोड़ा आसपास घुमाने, अगर इस तरह की फैसिलिटीज प्रोवाइड की गई है तो उससे बेनिफिट या परक्विजिट के अंदर माना जाएगा. अगर उनके फैमिली मेंबर्स भी आते हैं डीलर्स के साथ में, तो उनका जो एक्सपेंडिचर होगा फैमिली मेंबर्स के अंदर कंसिडर करेंगे. प्लस मान लो अगर डीलर कॉन्फ्रेंस है ऑन 1st of August, बट जो सारे डीलर्स हैं वो उससे पहले ही आ गए, प्लस कॉन्फ्रेंस खत्म होने के बाद वो 2-3 दिन वहाँ रुके और सारे एक्सपेंसेस किसने करे? कंपनी ने. तो ये जो उनके आने से पहले जो उन्होंने एक्सपेंस किया है, फिर वहाँ अगर कॉन्फ्रेंस खत्म होने के बाद वो रुके, ये सारे एक्सपेंसेस भी हमारे बेनिफिट या परक्विजिट का पार्ट होंगे. इन दीज 3 केसेस हम इसे बेनिफिट या परक्विजिट कंसिडर करेंगे. तो ये दोनों स्लाइड्स अगर अपन देखते हैं एक बार, पहले वाली स्लाइड पे आ जाओ, तो पहले वाली स्लाइड में इन्होंने कहा कि ये 6 एक्टिविटीज जो हैं, अगर ये कोई काम कर रहे हैं, है ना, क्या लिखा उन्होंने, प्राइम ऑब्जेक्ट, तो ये कोई काम कर रहे हैं तो इन दैट केस जो भी आप एक्सपेंडिचर कर रहे हो दैट विल नॉट बी परक्विजिट्स, क्योंकि आपने चलिए एक एक दिन के लिए सारे डीलर्स को बुला लिया और से रिलेटेड कोई एक सेमिनार कर दी या प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन देने के बारे में आपने कोई एक सेमिनार कर दी, एंड देन यू हैव डन नथिंग, कुछ भी नहीं किया आपने, उनको बस खाना खिलाया और रवाना कर दिया. तो ऐसे केस में वो कह रहे हैं कि साहब ये परक्विजिट और बेनिफिट नहीं होगा, बिकॉज इन सब्सटेंस हमें क्या होता है, हमें सब्सटेंस देखना पड़ता है कि सब्सटेंस क्या है. तो सब्सटेंस ये है कि साहब आपने यही काम किया है पूरे दिन बैठ के, सुबह 10 बजे बुलाया और रात को 6 बजे तक, शाम को 6 बजे तक, 7 बजे तक यही काम किया और कोई काम ही नहीं किया ना, तो आपने उनको घुमाने लगे और
expenses attributable to the laser trip or laser component, even if it is incidental to the dealer's business conference. अब आप कह रहे हो कि साहब हम अकाउंट्स का रिकंसिलिएशन तो करेंगे, लेकिन हम हमारे फैक्ट्री पे नहीं बुलाएंगे, हमारे यहाँ जो हमारा कॉर्पोरेट ऑफिस है उसके आसपास कहीं नहीं बुलाएंगे, हम आपको कहाँ जाके अकाउंट रिकंसिलिएशन करेंगे? सिंगापुर में. पता चला जितना तो अकाउंट नहीं है उतना तो खर्चा होगा. तो सब ये जो है ना, ये परक्यूजिट है, ये बेनिफिट है. या काम तो एक दिन का है, लेकिन हम आपको क्या करेंगे, अकाउंट रिकंसिलिएशन की तो एक आधे दिन की मीटिंग करेंगे, लेकिन दो दिन पहले आओ, बाद में जाओ. तो भाई अकाउंट रिकंसिलिएशन कर रहे हो क्या कर रहे हो? सो दैट इज ऑल्सो बेनिफिट. या अकाउंट रिकंसिलिएशन का काम है और फैमिली मेंबर साथ में आ रहे हैं, एज इफ की भाई फैमिली मेंबर्स को रिकंसिलिएशन करना है. ऑडिट टीम आ रही है तो अलग बात है, फैमिली रिकंसिलिएशन, अकाउंट रिकंसिलिएशन के लिए फैमिली मेंबर्स का क्या काम है? सो देन दैट इज ऑल्सो ए परक्यूजिस. आपके ऊपर खर्च कर रहे हैं, ठीक है, तो देन दैट इज अगेन ए परक्यूजिस. तो ऐसे केस में जो भी एक्सपेंडिचर है उनका आपको टैक्स एट सोर्स काटना होगा. ठीक है, आगे. अब आप सब ने इतना, हमने इतना 194 आर के बारे में या फिर बेनिफिट्स क्या होते हैं, परचेजेस क्या होते हैं, सब के बारे में हमने अपनी पीपीटी में देख लिया. अब एक एग्जांपल सर ने हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप पे भेजा था, वो ये है, इफ एफएमसीजी कंपनी इज हैविंग डिस्ट्रीब्यूटर मॉडल, अचीवमेंट ऑफ टारगेट टू देयर कस्टमर. एक एफएमसीजी कंपनी है जो अपने कस्टमर को टारगेट अचीव करने पर कुछ ना कुछ बेनिफिट या परचेजेस प्रोवाइड करती है डायरेक्टली बाय द कंपनी. मतलब यहाँ क्या होता है, जो भी परक्यूजिट्स हैं, जो भी बेनिफिट्स हैं, वो कंपनी डायरेक्टली कस्टमर्स को दे दिए, डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू नहीं कि पहले डिस्ट्रीब्यूटर्स को दिया फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स प्रोवाइड करेंगे, नहीं, वो डायरेक्टली किसको दे रही है, कस्टमर्स को. इन दिस सिचुएशन हु विल डिडक्ट टीडीएस एज द कंपनी इज नॉट हैविंग एनी ट्रांजेक्शन डायरेक्टली विद द कस्टमर. प्रॉब्लम ये है कि कंपनी का कोई डायरेक्टली ट्रांजेक्शन तो हो नहीं रहा कस्टमर के साथ, कंपनी क्या क्योंकि जो भी ये परक्यूजिट्स है या जो भी ये अपने बेनिफिट्स है इसको एक्सपेंस क्लेम अंडर सेक्शन 37 कंपनी कर लेगी. तो अगर वो उसका एक्सपेंस क्लेम कर रही है तो टीडीएस काटने की जिम्मेदारी भी, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ जाती है कि कस्टमर से कंपनी का कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है. तो अगर मैं किसी का टीडीएस काट रहा हूँ, अगर मैं, तो मुझे उसके उसके बिहाफ पे काटना पड़ेगा, जिससे आगे जाके जब वो अपनी आईटीआर भरेगा तो वो उस समय उस टीडीएस जो उसका टीडीएस कटा है वो क्लेम कर सके. बट यहाँ कंपनी और जो हमारा कस्टमर है नहीं है. तो इस केस में क्या होगा, कंपनी विल क्लेम एक्सपेंसेस अंडर सेक्शन 37 ऑफ इनकम टैक्स एक्ट. तो कंपनी इज लायबल टू डिडक्ट टीडीएस अंडर सेक्शन 194, कंपनी की लायबिलिटी है. बट कंपनी यहां डायरेक्टली कस्टमर्स का टीडीएस ना काट के डिस्ट्रीब्यूटर्स का टीडीएस काटेगी. तो फर्स्ट कंपनी विल डिडक्ट ऑन द हैंड्स ऑफ डीलर, वो डीलर का क्या करेगी, टीडीएस काटेगी. मतलब वो सारे के सारे जो भी बेनिफिट या पर्क है उस पर वो टीडीएस किसके भी यहाँ पे काटेगी, डीलर. देन डीलर बुक, अब ये सारे के उसको डीलर अपने बुक में इनकम बुक कर लेगा फर्स्ट बाय द कंपनी, एंड देन द डीलर प्रोवाइड द सेम बेनिफिट. अब मोस्टली जो बेनिफिट है परक्यूजिट से डीलर के लिए थे भी नहीं कभी, ये किसके लिए थे, कस्टमर के लिए. तो पहले ये क्या होगा, डीलर से अपने बुक में जो उसको कंपनी से मिला एज एन इनकम बुक करेगा, और सेम इन सभी परक्यूजिट्स को या इन सभी बेनिफिट्स को बाद में किसको दे देगा, कस्टमर्स को. और इस अब क्या करेगा, जब वो कस्टमर्स को देगा इंडिविजुअली तब वो उनका क्या कर लेगा, टीडीएस डिडक्ट कर लेगा. और जो उसका टीडीएस काटा है कंपनी ने उसको देते समय, उसे वो अपने आईटीआर के अंदर क्लेम कर लेगा. तो यहाँ पे डीलर जो होगा वो अपना एक जो कंपनी और कस्टमर्स को कनेक्ट करेगा. पहले क्या करेगी, कंपनी डिस्ट्रीब्यूटर को सारे बेनिफिट देगी और उसका टीडीएस काटेगी.
फिर उस जितने भी बेनिफिट आए हैं उसे डिस्ट्रीब्यूटर एज ए इनकम बुक करेगा और वो सारे जो भी है उनको किसको दे देगा, कस्टमर्स को, और उनका टीडीएस डिडक्ट कर देगा. अब व्हाट विल बी द इंपैक्ट ऑफ ग्रॉसिंग अप? ग्रॉसिंग अप का मतलब क्या होगा कि मोस्टली हमने क्या सीखा कि अगर हम 100 रुपीज का अगर उसको दे रहे हैं, मान लो अगर मैं 10,000 का उसका बेनिफिट प्रोवाइड कर रहा हूँ तो मुझे उस पर 10,000 टीडीएस काट के 9,000 अपन नॉर्मली ये करते हैं, मेरी जनरल एंट्री ये करते हैं. बट यहाँ पे प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होगा, अगर मैं काइंड में दे रहा हूँ तो ग्रॉसअप में क्या है, अगर मैं काइंड में दे रहा हूँ 10,000 की चीज तो मैं उस पर टीडीएस नहीं काट सकता, तो मैं तो पूरा परचेजेस कितने के गए इसके बाद पूरे 10,000 के गए, इस पे 1,000 का टीडीएस काटना चाहिए था. उस केस में हमने पहले भी पढ़ा था कि आइदर हम क्या बोलेंगे रेसिपिएंट को कि तू अपने बिहाफ पे जो भी टीडीएस का है उसे एज एन एडवांस टैक्स पे कर और उसका चालान सेम हम उससे रिसीव कर लेंगे कि उसने 1,000 रुपीज का टीडीएस पे किया है या नहीं. अनदर थिंग जो हम कर सकते हैं वो क्या कर सकते हैं, जो सर ने पहले टीडीएस हम खुद पे कर देंगे और उसे भी हम क्या कर लेंगे, या तो हम परचेजेस का पार्ट मान लेंगे या फिर हम उसमें रेसिपिएंट को डेबिट कर देंगे और उससे बाद में वो पैसा क्लेम कर लेंगे. कोई डाउट? ओके, थैंक यू. गुड आफ्टरनून एवरीवन. अब हम पढ़ेंगे कि अगर जैसे अभी हमें एफएमसीजी का एग्जांपल बताया, वैसे ही एक और एग्जांपल लेंगे कि अगर कोई कंपनी है वो कंपनी मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग करती है और वो डॉक्टर्स को फ्री मेडिसिन प्रोवाइड कराना चाहती है, तो वो कैसे, मतलब उस केस में क्या होगा? तो जैसे मान लो कंपनी ने इन डॉक्टर्स को मेडिसिन फ्री मेडिसिन प्रोवाइड करने के लिए हॉस्पिटल के थ्रू उसने किया, इस केस में क्या होगा कि जैसे कंपनी ने हॉस्पिटल को पहले मेडिसिन दी तो कंपनी हॉस्पिटल के नाम पे टीडीएस डिडक्ट करेगी और हॉस्पिटल उस केस में अपने इनकम बुक कर लेगा, और फिर जब हॉस्पिटल डॉक्टर्स को मेडिसिन प्रोवाइड करेगा तब भी वही होगा कि हॉस्पिटल टीडीएस डिडक्ट करेगा डॉक्टर्स के नाम पे और डॉक्टर्स से एज एन इनकम बुक कर. इसमें अब हम पूरा जर्नल एंट्रीज के थ्रू इस चीज को समझेंगे. फर्स्ट हमारा केस हम पढ़ रहे हैं कि कंपनी अपने बुक में जर्नल एंट्रीज कैसे रिकॉर्ड करेगी. इसमें हमारा फर्स्ट केस है व्हेन टीडीएस डिडक्टेड इज अ पार्ट ऑफ परचेजेस. जैसे हमने पहले भी यश ने हमें एक्सप्लेन किया था कि टीडीएस को हमें डिडक्ट करने के हमारे पास तीन तरीके होते हैं, कि या तो हम टीडीएस, क्योंकि जैसे अगर उसने कंपनी ने परचेजेस काइंड में हमें प्रोवाइड किया है तो हम उसमें टीडीएस कैसे काटेंगे, कोई कैश का अमाउंट है जिसमें हम टीडीएस डिडक्ट करके उसे पे कर दें, तो हम टीडीएस को भी परचेजेस ही मान के उसकी जर्नल एंट्री करेंगे. तो इस केस में हमारा क्या होगा, जैसे हमने परचेजेस 100 रुपीज का पे किया है तो हमारा 100 रुपीज का पे किया तो हमें स्टॉक को, तो जो मतलब जो हमारा परचेजेस का आइटम होगा उसको हम क्रेडिट करेंगे 100 रुपीज से, लेकिन हमारा परचेजेस की एंट्री हम डेबिट करेंगे 110 से, क्योंकि इस पर हमारा टीडीएस हमें 10 रुपीज का पे किया तो 100+10 हमारा परचेजेस हो जाएगा. सेकेंड केस इज व्हेन टीडीएस इज रिकवरेबल फ्रॉम द रिसीपिएंट. इस केस में हम क्या करेंगे कि हमने टीडीएस काट दिया और गवर्नमेंट कंपनी ने टीडीएस गवर्नमेंट को पे भी कर दिया, उसके बाद हम उसके बाद कंपनी हॉस्पिटल से टीडीएस का अमाउंट रिकवर कर दिए क्योंकि उसने हॉस्पिटल के बिहाफ पे पे किया, तो उस केस में हमारी एंट्री होगी परचेजर अकाउंट, यहाँ परचेजर जो सबसे इसमें गया है 100 रुपीज का गया है, रेसिपिएंट अकाउंट डेबिट 10 क्योंकि हमारे इस केस में रेसिपिएंट हमारी असेट क्रिएट हो जाएगी क्योंकि बाद में 10 रुपीज का रेसिपिएंट से क्लेम कर सकते हैं हम. टू स्टॉक अकाउंट डेबिट टू स्टॉक अकाउंट 100 रुपीज क्योंकि हमारा जो आइटम है उसकी वैल्यू 100 रुपीज थी, तो टीडीएस पेबल 10. थर्ड केस हमारा है व्हेन टीडीएस पेड बाय रेसिपिएंट इटसेल्फ एंड चालान फॉर द सेम टू बी रिसीव्ड फ्रॉम द रेसिपिएंट. इस केस में जो जैसे यश ने एक्सप्लेन किया था कि टीडीएस
रेसिपिएंट खुद ही पे कर देता है बाल टैक्स की फॉर्म में, उसका चालान ही कंपनी को प्रोवाइड कर देगा, हॉस्पिटल टीएस कर देगा उसका चालान कंपनी को, उधर पार्टिसिपेंट्स को सुनाई नहीं दे रहा है, तेज बोलोगे तो सुनाई देगा। तो यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन किया है, देखिए टैक्स के प्रोविजन अपनी जगह है ठीक है, लेकिन टैक्स के प्रोविजन का इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगा जब तक कि उसके प्रॉपर एंट्री नहीं हुई। तो 194 आर में कहीं पे भी एंट्रीज नहीं लिखी हुई है कि क्या एंट्री होनी चाहिए, है ना। हमारे इंस्टीट्यूट ने ये गाइड रिलीज करी, यहाँ पे भी कहीं एंट्री नहीं लिखी। तो जब तक अपन अपनी बुक्स में या जो भी ईआरपी है, जो भी आईटी सिस्टम है, उसके ऊपर प्रॉपर, तो कैसे ये आइडेंटिफाई होगा कि कितना टैक्स कटना चाहिए या किस सिचुएशन में क्या हो सकता है। तो इन्होंने तीन सिचुएशन एक्सप्लेन करी। एक सिचुएशन में तो ये कहा कि साहब हमने किसी को बोला कि साहब आप लैपटॉप रखिए, आप टीवी रखिए, या जो भी इन्होंने, क्योंकि आप स्टॉक को क्रेडिट कर दिया, तो ये कहना चाह रही है कि जो मैन्युफैक्चरिंग आइटम है ना, वही वो रिवार्ड में दे रही है कंपनी, ठीक है, तो आप उसका कुछ स्टॉक एडिशनल और रखिए, ऐसा कुछ इन्होंने एग्जांपल में सोचा होगा। तो जो रिसिपिएंट है उसने कहा कि साहब ये टीडीएस वीडीएस का झमेला मुझे नहीं चाहिए, है ना, आपको टैक्स आप कराइए, आपको मुझे ये लैपटॉप टीवी या स्टॉक जो भी मुझे देना है वो आप मुझे अलग से दे दीजिए, आई डोंट वांट टू गो फॉर एनी टैक्स डिपोजिशन टू द डिपार्टमेंट, और आपको जमा कराना कराइए, नहीं कराना मत करें। तो क्योंकि बिजनेसमैन पे ये लायबिलिटी तो है जमा कराने की, तो उन्होंने क्या कहा कि ठीक है ऐसा करते हैं, आप भी ये रखिए आइटम और इसका जो टैक्स का पैसा जो है वो हम जमा करा देंगे। अब टैक्स का पैसा आप जमा करा दोगे एज ए टैक्स डिडक्शन एट सोर्स, ठीक है, उसकी क्रेडिट किसको मिलेगी, उसकी क्रेडिट रिसिपिएंट को मिलेगी। तो अगर उसकी क्रेडिट रिसिपिएंट को मिलेगी तो मतलब वो भी बेनिफिट उसको मिल रहा है। तो इन्होंने कहा कि साहब 100 रुपए तो आपने उसको वैसे दे दिए और 10 रुपए उसके ब्याज पे आपने टैक्स का जमा कर, टैक्स जमा करा दिया, तो 110 रुपए बेनिफिट हो गया, है ना। ये थोड़ा बहुत ज्यादा हो जाएगा क्योंकि 10% ऑफ द टोटल वैल्यू होगा ना, तो ये थोड़ा ज्यादा आ जाएगा। देन सेकंड सिचुएशन ये कहती कि साहब मेरे पास अभी पैसे नहीं है, आप तो इसको जमा करा दो, तो बाद में देख लेंगे जब अपन, तो उस सिचुएशन में कंपनी ने पैसा जमा करा दिया और यहाँ पे कहा कि साहब ये पैसा आपसे रिकवरेबल, तो परकीचर कितना रहा 100 रुपए, ये पैसा रिकवरेबल है, स्टॉक क्रेडिट हो गया और ये टीडीएस पेएबल हो गया, जो बाद में जाके आप गवर्नमेंट के खाते में जमा करा। तीसरी सिचुएशन में इन्होंने क्या कहा कि साहब जो भी परकीचर बनता है उसके ऊपर जो भी टैक्स बनेगा, है ना, वन हैज टू एंश्योर, एग्जीक्यूटिव लॉ लिखा है ना प्रोविजो के अंदर कि डायरेक्टर कैन एंश्योर वेदर टैक्स हैज बीन पेड, तो वो टैक्स का पेमेंट रिसिपिएंट ने करा दिया और डिडक्टर को अपना चालान जमा करवा दिया। तो इन्होंने कहा कि आपके यहां से क्या गया, कुछ भी नहीं, परक्यूजिट अकाउंट डेबिट टू स्टॉक, टीडीएस वीडीएस की कोई एंट्री नहीं होगी। और अब आप ये मान के चलिए कि किसी एक ही कंपनी के केस में, एक ही एसएससी के केस में ये तीनों तरीके के केस हो सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन द फैक्ट दैट व्हाट आर द टर्म्स एंड कंडीशंस एग्रीड विद द रिसिपिएंट, उसके साथ क्या अल्टीमेटली एग्री हुआ उसके बेसिस पे आपको ये अकाउंटिंग करनी पड़ सकती है। अब आप आगे चलिए, नेक्स्ट हम जनरल एंट्री देखेंगे, हॉस्पिटल जो कि रेसिपिएंट है परपजेट का, उसकी बुक्स में क्या जनरल एंट्री होगी। उसमें फर्स्ट केस में जहां पे हॉस्पिटल मान लो कि जो
कंपनी ने टीडीएस पे किया वो भी उसे एक तरह से पर टिकट मिला है, उस केस में वो एंट्री करेगा स्टॉक जो उसे मतलब आइटम मिला उसकी 100 रुपीज टीडीएस रिसीवेबल, क्योंकि उसे उसका क्रेडिट जब वो आईटीआर भर देगा उसके बाद उसे टीडीएस का क्रेडिट मिलेगा 10 रुपीज का, तो वो उसकी असेट है टू पर टिकट अकाउंट जो की उसकी इनकम है 110 वो बुक कर देगा। सेकेंड केस में व्हेन टीडीएस इज रिकवरेबल रिकवरेबल फ्रॉम द रेसिपिएंट, जब हमारे हॉस्पिटल को हॉस्पिटल अपने बुक में एज अ क्रेडिटर शो करेगा उसे कंपनी को, तो इस केस में हमारी एंट्री होगी स्टॉक अकाउंट डेबिट 100 जो हमारे परचेज रिसीव हुआ टीडीएस रिसीवेबल तो उसे क्रेडिट मिलेगा आपने तो 10 रुपीज टू परचेज 100 एंड टू बैंक 10 रुपीज जो उसने कंपनी को 10 रुपीज पे किया अभी टीडीएस के। थर्ड केस है हमारा व्हेन टीडीएस इज पेड बाय रेसिपिएंट इटसेल्फ, इस केस में वो कंपनी के साथ जो के ट्रांजैक्शन हुए उसमें कुछ भी टीडीएस की या एडवांस की एंट्री करेगा सिंपल को एंट्री करेगा स्टॉक टू परचेज क्योंकि उसके 100 की इनकम हुई 100 का आइटम बना है और उसकी वो अलग से एंट्री करेगा एडवांस चेक से उसने बैंक मतलब गवर्नमेंट को वो 10 रुपीज का एडवांस चेक के लिए पे किया उसको एंट्री करेगा एडवांस चेक टू बैंक। नेक्स्ट हम देखेंगे जर्नल एंट्री, जब हॉस्पिटल तो इस केस में हमारा क्या हो रहा है कंपनी हॉस्पिटल को परचेज पे कर रही है फ्री मेडिसिन बटर और हॉस्पिटल आगे डॉक्टर को प्रोवाइड कर रहा है, तो अभी तक हमने जर्नल एंट्रीज हॉस्पिटल की बुक में देखी जब वो रिसीव कर रहा था, अब हम देखेंगे हॉस्पिटल की बुक में जब क्या एंट्रीज होगी जब वो डॉक्टर को आगे परचेज प्रोवाइड करेगा, तो इस केस में हमारी सेम ही वो एंट्रीज होगी जो कंपनी की बुक में भी हमने देखी थी, कंपनी की बुक में जो हॉस्पिटल के लिए एंट्रीज होगी थी वही हॉस्पिटल अब डॉक्टर्स के लिए एंट्री करेगा सेम एंट्री। हमारी जर्नल एंट्रीज है जो डॉक्टर को परचेज रिसीव होगा उस केस में डॉक्टर क्या क्या एंट्री करेगा ये हमारी वही एंट्री होगी वापस से कि हॉस्पिटल की उसमें जब हॉस्पिटल जब कंपनी से रिसीव किए थे परचेज तब उसने जो जर्नल एंट्री की थी वैसी ही एंट्री जब डॉक्टर जब हॉस्पिटल से रिसीव करेगा उस टाइम पे। तो बेसिकली यहाँ पे इन्होंने चेन बना दी है ना, तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू इम्प्लीमेंट क्योंकि पहले वो जितने भी परचेज जो मैन्युफैक्चरर ऑफ फार्मास्यूटिकल्स है जो दवाइयों का मैन्युफैक्चरर है तो क्योंकि उसका टाई अप तो अल्टीमेटली वैसे तो हॉस्पिटल के साथ में है और उस हॉस्पिटल के साथ में जो डॉक्टर्स हैं दे आर द एम्प्लॉय एंड कंसल्टेंट्स, तो उन्होंने कहा कि सर बेनिफिट्स अल्टीमेटली तो एम्प्लॉय और कंसल्टेंट लेके जा रहा है बट इट इज थ्रू यू, सो इंस्टीट्यूट हैज गिवन अ गाइड कि इधर द अकाउंटिंग शुड बी डन फर्स्ट बाय द हॉस्पिटल है ना, कंपनी अपनी बुक्स में हॉस्पिटल को रिकॉग्नाइज करेगा और हॉस्पिटल अपनी बुक्स में उन एम्प्लॉयज और उनको रिकॉग्नाइज करेगा, तो इधर शुड बी दिस अकाउंटिंग शुड बी लाइक दिस और दे साहब इसको आप डायरेक्ट डॉक्टर्स और उसके थ्रू भी टैक्स काट सकते हैं कि आप डायरेक्ट टैक्स का डॉक्टर्स वगैरह उनका भी करिए। बट अभी वहां एक और सवाल आ जाता है कि साहब जहां पे डॉक्टर्स एम्प्लॉयज हैं सो इन दैट केस अगेन इट इज नॉट ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ बिजनेस फॉर दोज एम्प्लॉयज बिकॉज एम्प्लॉयज आर नॉट डूइंग बिजनेस दे आर द इन द एम्प्लॉय एंड एम्प्लॉयर रिलेशनशिप, सो इन दैट केस माई व्यू इज दैट हॉस्पिटल का ही इनकम एज ए परचेज होना चाहिए क्योंकि उनका रिलेशनशिप और डॉक्टर का रिलेशनशिप अलग है, बट जहाँ का रिलेशनशिप कंसल्टेंट का है वहां पे इट कैन बी ए टैक्स डिडक्शन ऑफ दोस डॉक्टर्स डायरेक्टली, तो ये इस तरीके के इश्यूज फार्मास्यूटिकल बिजनेस में टैक्स डिडक्शन एट सोर्स से रिलेटेड आ सकते हैं इफ बेनिफिट्स एंड परचेज pharmaceutical companies to doctors. अब हम नेक्स्ट चीज पढ़ेंगे, तो सर ने हमें पहले भी एक्सप्लेन किया था कि सर जो 194 आया था सेक्शन हमारे इनकम टैक्स में वो और जो भी सर्कुलर आया था उसके बाद कुछ सर्कुलर कुछ गाइडेंस इशू किए हैं सीबीडीटी ने वो दोनों एक दूसरे की कॉन्ट्राडिक्टरी है, तो उसका अब हम करेंगे कि कौन कौन से इशू है जिसमें कॉन्ट्राडिक्ट करा है हमारा सर्कुलर और सेक्शन। तो सीबीडीटी का जो सर्कुलर है सर्कुलर नंबर 12 of 2022 जैसे हमें यश ने पहले बताया था और जैसा कि सर्कुलर में लिखा हुआ है कि डिडक्टर को ये देखने की जरूरत ही नहीं है कि सामने वाले पर्सन के वो
जो पर्टिकुलर प्रोवाइड कर रहा है वो टैक्सेबल भी है या नहीं है, और अगर टैक्सेबल है तो कौन से सेक्शन में टैक्सेबल है, वेदर इट इज सेक्शन 128 सबसेक्शन 4 और सेक्शन 41 एंड सबसेक्शन 1। बट हमारे इसमें केस रेजिस्ट्रेशन करने हम पहले भी स्क्रीन किया था कि 194 आर का जो सेक्शन है और जो मेमोरेंडम में भी लिखा हुआ है वो उसका इंटेंशन कुछ और है। उसका इंटेंशन जब भी सेक्शन हमारा बनाया गया था तब उस इंटेंशन को बनाया गया था कि ये जो इनकम मतलब जो हमारे कंपनी जो लोगों को पर्टिकुलर प्रोवाइड करती है वो अपने एक्सपेंस बुक कर लेते हैं अंडर सेक्शन 28(4). लेकिन सामने वाला पर्सन जो पर्टिकुलर रिसीव कर रहा है वो उसे इनकम के तरह दिखाते ही है। तो हमारा मेन जो पर्पस था सेक्शन को इनेक्ट करने का वो ये था, वो बिजनेस पर्पस से रिलेटेड था कि अगर कंपनी ने बिजनेस पर्पस के लिए अपने पर्टिकुलर प्रोवाइड किया और सामने वाली कंपनी ने बिजनेस पर्पस के लिए अपने पर्टिकुलर रिसीव किए हैं तो इस केस में हमारी दोनों सर्कुलर और एक्ट हमारा कॉन्ट्रडिक्टरी है। इसका एक एग्जाम्पल हम दे सकते हैं कि जैसे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का कोई ट्रेडर है और वो मोटर व्हीकल सेल करता है, उसने फ्री सैंपल फील्ड टेस्ट ड्राइव प्रोवाइड किए कस्टमर को। एज हम जनरल में भी देखते हैं कि हम लोग कोई कार खरीदने जाते हैं तो हमें फ्री टेस्ट ड्राइव प्रोवाइड की जाती है। अब हम ऐसा कंज्यूम अब सोचो अब हम फ्री टेस्ट ड्राइव लेने गए हैं और हम सामने वाले इंसान कह रहे हैं कि हम तो आपको पर्टिकुलर प्रोवाइड कर रहे हैं तो हम आपका TGS काटेंगे, तो ये बिल्कुल भी लॉजिकल बात नहीं लगती है हमें कुछ केस में। क्योंकि मतलब ऑब्वियस बात है ना, मैं अपने बिजनेस के लिए तो कर नहीं रही हूँ, मैं बिजनेस के लिए तो पार्टनर बिजनेस के लिए कार्ड नहीं खरीद रही हूँ, तो मुझे जो पर्टिकुलर प्रोवाइड किया वो मैं अपने एक्सपेंस पे बुक लूँगी तो उसके लिए मैं टैक्स क्यों पे करूँ। तो ये जो सिचुएशन है कॉन्ट्रडिक्शन। सेकेंड हमारा जो सर्कुलर और एक्ट में कॉन्ट्रडिक्शन है वो है वेदर इट इज नेसेसरी दैट द बेनिफिट ऑफ पर्टिकुलर मस्ट बी इन काइंड फॉर सेक्शन 194R ऑफ द एक्ट टू ऑपरेट। इसमें हमारे सर्कुलर में ये लिखा हुआ है कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि बेनिफिट जो हमने प्रोवाइड किया वो कैश में प्रोवाइड किया है या काइंड में प्रोवाइड किया है, और सर्कुलर में हमारे सेक्शन के 194R के फर्स्ट प्रोविजन पे रिलाई किया गया है। जबकि हमारा जो सेक्शन है उसके सबसेक्शन 194R सेक्शन के सबसेक्शन 1 में ये चीज लिखी हुई है that any person responsible for providing to a resident any benefit or privilege, whether into money or not, arising from business or exercise of the profession by such resident shall, before providing such benefit or privilege as the case may be to such resident, ensure that tax has been deducted in respect of such benefit or privilege at the rate of 10% of the value of aggregate of value of such benefit or privilege. इस सबसेक्शन में जो हमारा फ्रेज है दैट एनी बेनिफिट ऑफ वेदर कन्वर्टेबल इनटू मनी और नॉट, ये हमारे कुछ और सबसेक्शन और सेक्शंस में भी यूज किया गया है जैसे सेक्शन 2 सबसेक्शन 24 एंड सेक्शन 4। इस सेक्शन का इतने सारे से जो सेक्शन चल रहे हैं इनका थ्रू वेरियस केस लॉ फॉर एग्जांपल CIT वर्सेस महिंद्रा महिंद्रा लिमिटेड, उसका मतलब ये निकाला गया है कि ये जो हमारा फ्रेज है कि वेदर any benefit of purchase whether convertible into money or not, isme keval aur keval kind wale purchases hi aayenge, cash wale purchases ko include nahi kiya jayega. It is held that if section 194R covers only benefit of purchase in kind, to hamare isse hame pata chalta hai ki jo provision hai hamara sub section ka jo provision hai uske main section ko hi contradict kar raha hai. और टू फेरियस केस लॉ ये भी हमारा हेल्ड किया गया है जैसे फॉर एग्जाम्पल मावीलाई सर्विस कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड वर्सेस CIT में हेल्ड किया गया है कि कोई भी सेक्शन का प्रोविजन उसके सबसेक्शन को सबसेक्शन के उसको स्कोप को एक्सटेंड नहीं कर सकता है। इसका हमारा एग्जाम्पल है फॉर एग्जाम्पल कि कोई सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है टू प्रमोट फेरियस ब्रांड फॉर इट्स फॉलोअर्स, तो किसी कंपनी ने उसके हैंडबैग के प्रमोशन के लिए वो दिया है प्रमोशन के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया है तो और उसके लिए उसने अपने हैंडबैग उसे फ्री में दिए हैं, तो क्या ये पर्टिकुलर माना जाएगा नहीं जाएगा, तो ये एज इट इज इन काइंड तो हमारे पर्टिकुलर माना जाएगा अंडर सेक्शन 194R। थर्ड इसमें जो हमारा इशू है वो है वेदर रीइंबर्समेंट ऑफ द एक्सपेंसेस रिलेटेड प्रोविजन अंडर सेक्शन 194R सर्कुलर के हिसाब से, जो कि हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे, सर्कुलर के हिसाब से इट अपीयर्स दैट इन द ओपिनियन ऑफ CBDT इफ द इनवॉइस ऑफ रीइंबर्सेबल एक्सपेंसेस इज नॉट इन द नेम ऑफ पेयर बट पेमेंट इज मेड बाय द पेयर डायरेक्टली और रीइंबर्स टू द पेयर इन सच
such case provision of section 194 R exists. कि अगर मान लो कि मैं आप मेरी तरफ से कोई एक्सपेंस कर रहे हो, मतलब आप मेरी कंपनी एम्प्लॉय हो, आपने मेरी तरफ से कुछ आप घूमने गए हो, तो ऑब्वियसली बात है कि मैं आपको रिइंबर्स करूंगी. तो सेक्शन सर्कुलर में बोला गया है कि अगर बिल पे अगर बिल मेरी कंपनी के नाम पे नहीं कटा है, इंडिविजुअल के नाम पे कटा है, तो चाहे से पेमेंट मैं करूँ या फिर मैं डायरेक्टली करूँ या फिर मैं आपको रिइंबर्स करूँ, उस केस में सेक्शन 194 आर का प्रोविजन एक्सेप्ट करूंगी. Whereas if the reimbursement of expenditure is without markup, then there is no question arises of any benefit or purchase that arises on the pay from such reimbursement. जबकि एक वो मतलब बात है कि आप मेरी कंपनी के एम्प्लॉय हो, आप मेरी तरफ से कहीं बाहर जा रहे हो, मेरी तरफ से कोई खर्चा कर रहे हो, तो वो कोई परचेज नहीं है जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो उस पर टीडीएस नहीं कटना चाहिए. उस सिचुएशन में टीडीएस कटना कोई सवाल ही नहीं उठता. उस केस में हमारे रिलायंस अभी आप जहाँ पे भी जा रहे हो और पता चला कि होटल में रुके हो और जितना भी इनकम आपने वो है ना 5000 रुपए पर डे सपोज वहाँ पे एक्सपेंडिचर हुआ, वो बोलो कि साहब ये वहाँ पे टैक्स लगेगा इसको, है ना, यू ऑफर इट टू योर इनकम, तो ये सही है? सही नहीं है ना, क्यों टैक्स देना पड़ रहा है? सो दैट इज नॉट टैक्सेबल बिकॉज ये आप अपनी जो भी एक्चुअल एक्सपेंडिचर हो रहा है उसका रीइंबर्समेंट ले रहे हो, दैट इज नथिंग. और वो एक्सपेंडिचर कंपनी की, यस, और वो लेजर ट्रिप नहीं, वहां पे आप जाके और काम कर रहे हो. तो इसमें एज पर जो सर्कल देखे तो अगर इनवॉइस, लेकिन अभी मान लो जैसे संडे को काम ही नहीं किया तो संडे वाली इनकम होनी चाहिए. सर्कुलर के साथ अगर इनवॉइस पे मिस्टर टी का नाम है तो उस केस में 194 फिर चाहे एक्सपेंडिचर मिस्टर टी पे करे या कंपनी पे करे, हमारा 194 आर एप्लीकेबल होगा. लेकिन अगर इनवॉइस पे कंपनी का नाम है तो चाहे इसमें एक्सपेंडिचर कोई भी क्लेम करे, 194 आर एप्लीकेबल नहीं होगा. In the above case, if the expenditure that are reimbursed are incurred wholly and exclusively by Mr. T, and the expenditure is at arm's length flight, then no question arises of any benefit or purchase arising to the paid for this. Good afternoon, everyone. Now we discuss the guideline issued for removal of difficulty under subsection 2 for better understanding of section 194. Firstly, Finance Act 2022 inserted a new section 194 that is 194 1st July 2022. This section may upon deductor ko 10% benefit provided to 10% TDS deduct karna padta hai. बेनिफिट और परचेज की वैल्यू या एग्रीगेट वैल्यू पे, और उसको इंश्योर करना पड़ता है जब वो प्रोवाइड कर रहा है उससे पहले उसने टीडीएस डिडक्ट कर लिया या नहीं. सेकंड, टीडीएस अप्लाई होगा इरेस्पेक्टिव ऑफ वेदर बेनिफिट परचेज इज कन्वर्टेबल इनटू मनी और नॉट. तो टीडीएस अगर मतलब काइंड में, मतलब बेनिफिट परचेज काइंड में भी हो, पार्टली काइंड पार्टली कैश हो, तब भी टीडीएस डिडक्ट होगा. Or reduction is not required to be made if the value or aggregate of the value or benefit or perquisite is less than 20,000 in the during the financial year. Agar benefit perquisite ki value 20,000 se kam hai to TDS deduct karne ki requirement nahi hai. Yeah, we are basically summary, effective date 1st July 2022, limit about 20,000, rate 10% tak pay koi bhi ho sakta hai, koi bhi, bas wo resident hona chahiye, payer bhi
कोई भी हो सकता है, बस वो इंडिविजुअल और एचयूएफ जिसका टर्नओवर लिमिट एक्सीड नहीं की हो, एक्सेप्ट उनके कोई भी हो सकता है, और नेचर परक्विजिट का बेनिफिट और कैश और पैन कुछ नहीं। फिर कुछ क्वेश्चन और आंसर इशू किए बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, दैट इज इट नेसेसरी दैट द पर्सन प्रोवाइडिंग द बेनिफिट और परक्विजिट नीड टू चेक इफ द अमाउंट इज टैक्सेबल। ये अपन ने ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर लिया कि अगर उसको चेक करने की जरूरत नहीं है कि वेदर द सेम इज टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ रिसिपिएंट और नॉट, सो टीडीएस इज रिक्वायर्ड टू बी डिडक्टेड ऑन एनी आइटम इरिस्पेक्टिव ऑफ इट्स नेचर। हां, इट इज सब्जेक्ट टू एक्सप्लेनेशन व्हिच आई हैव गिवन। यहां तो इन्होंने कहा है कि ऐसा जरूरत नहीं है, लेकिन अगर रीडिंग 28(4) एज वेल एज 194(r) की, तो आई फील दैट वन हैज टू एंश्योर वेदर the amount is taxable under section 28(4) is there or not. Once it is taxable under section 28(4), then only TDS is required to be deducted. Next, is it necessary that the benefit of purchases must be in kind for section 194(r) of the act to operate? Already discussed kar liya hai ki benefit kaisa bhi ho sakta hai, wholly cash ya partly cash partly kind. So first provision of subsection 1 of section 194(r) states that provided that in a case where the benefit or perquisite, as the case may be, is wholly in kind or partly, but such partly cash is not sufficient to meet the liability of deduction of tax. मतलब अगर TDS deduct करते वक्त इतना cash नहीं दे रहे कि TDS deduct नहीं कर पा रहे, तो उसमें भी अपन को ensure करना पड़ेगा, खुद को ही pay करना पड़ेगा, या फिर उससे advance tax के तरह चालान ले सकते हैं, वही है मतलब। तो कुल मिला के यहाँ पे भी मैंने जैसे आपको बताया कि लॉ की लैंग्वेज और अगर इन्होंने जो सर्कुलर में लिखा ना, तो दो अलग अलग बातें कही। तो आपको इससे ओवरऑल क्या समझ में आता है? आप तो सर्कुलर पढ़ के और बता दोगे कि साहब यहाँ तो लिखा हुआ है कि ये काइंड में भी हो सकता है, कैश में भी हो सकता है ना, या ये बता दोगे कि साहब ये पहले वाला क्या था इश्यू, whether he must check or not, उन्होंने लिखा कि साहब he must check, तो check करना चाहिए। तो suppose दो साल बाद किसी ने check काटा ही नहीं tax, है ना, या किसी का tax काट लिया और उसने कुछ dispute कर दिया जबरदस्ती, तो आप तो ये पढ़ोगे और बोल दोगे कि साहब सर्कुलर में लिखा हुआ था, बिल्कुल सही किया आपने, dispute जहाँ आ जाता है। तो हमें क्या है कि when we do the interpretation of the law, है ना, या किसी के फेवर में या किसी के अगेंस्ट में हमें आर्ग्यू करना होता है, तो हमें 360 डिग्री उस पूरे लॉ को पढ़ना होता है, है ना, और जो भी एसेसीज है या जो भी आपका क्लाइंट है उसके हिसाब से आपको उसको ये इस पर्टिकुलर लॉ में तो एग्जैक्टली तो ये लिखा हुआ है, तो हमें ऐसा नहीं है कि अपन जो लिखा हुआ है उस बात को मान लें, वी कैन आर्ग्यू समथिंग, उसके लिए आपको ये सारी चीजें पढ़नी भी पड़ेगी, अलग अलग केस लॉज में अलग अलग जगह क्या हो रखा है वो भी देखना पड़ेगा, है ना, इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉज कैसे होते हैं वो भी देखना होता है, तो वी कैन नॉट सिंपली एक्सेप्ट व्हाटएवर हैज बीन रिटन इन दी सर्कुलर्स, तो कभी कभी ये भी जरूरत पड़ती है, तो हमारा वी शुड बी आवर थिंकिंग शुड बी ब्रॉड एनफ। मैं शुरू में आपको बताता हूँ ना कि आप केवल जो किताबों में लिखा हुआ होता है बस उसके थ्रू ही गवर्न हो जाते हो तो प्रॉब्लम हो जाता है, जब आप अपने बारे में आप खुद कुछ नहीं सोच रहे हो, तो वी शुड हैव आवर ब्रॉड विजन व्हेनेवर वी आर डूइंग एनी व्हाटएवर हैज बीन रिटन इन दिस लॉज एंड सर्कुलर्स। नेक्स्ट है वेदर सेल्स, क्लाइंट को एडवाइस करने के लिए वही काम आता है, वेदर सेल्स डिस्काउंट कैश डिस्काउंट एंड रिबेट्स आर बेनिफिट और परक्विजिट। लॉजिकली तो सेल्स डिस्काउंट कैश डिस्काउंट एक तरह से इनकम ही है, जो भी कस्टमर है तो एक तरह से बेनिफिट और परक्विजिट है, पर इस पे टीडीएस डिडक्ट करने पे सेलर पे डिफिकल्टी आ जाएगी, तो टू रिमूव सच डिफिकल्टी इट इज क्लेरिफाइड दैट नो टैक्स इज रिक्वायर्ड टू बी डिडक्ट अंडर सेक्शन 194(r) ऑफ द एक्ट ऑन सेल्स डिस्काउंट कैश डिस्काउंट एंड रिबेट। नेक्स्ट, हाउ इज द वैल्यूएशन ऑफ बेनिफिट परक्विजिट रिक्वायर्ड टू बी कैरिड आउट? बेनिफिट और परक्विजिट का वैल्यूएशन फेयर मार्केट वैल्यू पे होगा, एक्सेप्ट टू केसेस में, अगर बेनिफिट प्रोवाइडर ने कोई भी परचेज करके बेनिफिट दिया है तो
तो उसकी वैल्यू जो उस परचेज प्राइस ही होगी जिसपे परचेज किया है, और अगर कोई बेनिफिट प्रोवाइडर मैन्युफैक्चरर है तो उसने जो आइटम परचेज किया है मैन्युफैक्चर किया है और वो जो नॉर्मल कस्टमर से चार्ज करता है प्राइस, तो वो प्राइस ही बेनिफिट और परचेजिट की वैल्यू मानी जाएगी इसमें। और इट इज फर्दर क्लैरिफाइड दैट जीएसटी विल नॉट बी इंक्लूडेड फॉर द पर्पस ऑफ वैल्यूएशन। तो अगर जैसे कि 10,000 का मोबाइल है और 1800 जीएसटी है, तो 10,000 के बेनिफिट पे ही टीडीएस डिडक्ट होगा 1800। नेक्स्ट है, मेनी टाइम्स अ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर इज गिवन अ प्रोडक्ट ऑफ फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी सो दैट ही कैन यूज दैट प्रोडक्ट एंड मेक ऑडियो वीडियो टू स्पीक अबाउट दैट प्रोडक्ट इन सोशल मीडिया। इज दिस प्रोडक्ट गिवन टू सच इन्फ्लुएंसर अ बेनिफिट ऑफ परचेज? वो प्रोडक्ट बेनिफिट ऑफ परचेज होगा अगर वो रिटेन करता है, अगर वो रिटर्न कर देता है वो प्रोडक्ट, तो बेनिफिट परचेज नहीं माना जाएगा, उसको टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। बट अगर वो रिटेन किया है तो वो एक तरह से बेनिफिट परचेज हो गया, उस पर 10% टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट है अंडर सेक्शन 194 ऑफ। नेक्स्ट है, इज देयर एनी रिक्वायरमेंट टू डिडक्ट टैक्स अंडर सेक्शन 194 आर ऑफ द एक्ट वेदर द बेनिफिट ऑफ परचेज इज इन द फॉर्म ऑफ कैपिटल असेट? ऑलरेडी हमने पढ़ लिया है कि बेनिफिट प्रोवाइडर को तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है कि बेनिफिट परचेज का नेचर क्या है, वो चाहे कैश हो, काइंड हो, कैपिटल असेट हो, कुछ भी हो, उस पर उसको टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट है। मैं एक और है, द अमाउंट रिप्रेजेंटिंग प्रिंसिपल लोन गिव बाय बैंक अंडर वन टाइम सेटलमेंट स्कीम वुड कॉन्स्टिट्यूट इनकम, दैट इज ये भी बेनिफिट परचेज माना जाएगा और इस पर भी टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट है। ये सर्कुलर जो जून में आया था उसमें बताया था, बट जब जो नेक्स्ट सर्कुलर आया है सेप्टेम्बर में उसमें है कि इफ लोन सेटलमेंट वेवर बाय अ बैंक इज टू बी ट्रीटेड एज बेनिफिट ऑफ परचेज इट वुड लीड टू हार्डशिप एज द बैंक वुड नीड टू इनकर द एडिशनल कॉस्ट। तो इसमें ये बताया कि इसमें बैंक को टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ऑलरेडी वो वेव कर रहे हैं तो ऑलरेडी उनको हेयर कट कर चुका है, तो एक्स्ट्रा को डिफिकल्टी नो टीडीएस इज रिक्वायर्ड टू बी डिडक्टेड ऑन लोन सेटलमेंट वेवर बाय अ बैंक। Following banks are not required to deduct TDS under Section 194R on non-settlement. That is, public financial institution, scheduled bank, cooperative bank, other than a primary agriculture credit society, primary cooperative agriculture and rural development bank, state financial corporation, state industrial investment corporation, deposit-taking non-banking financial company, systemically important non-deposit-taking non-banking financial company, public. Company engaged in providing long-term finance for construction or purchase of houses in India for residential purpose, asset reconstruction companies. Next, sir, whether reimbursement of out-of-pocket expense incurred by service provider in the course of lending services benefit or purchase. मतलब वही है, there would be no requirement of TDS if the client had not borne this expenditure. अगर client ने कोई खर्चा नहीं किया तब तो वो benefit purchase है ही नहीं. और if the invoice is in the name of client and expense was paid directly by the client or reimbursed by the client, अगर invoice भी client के name में उसी ने pay कर दिया तो तब भी TDS deduct करने की requirement नहीं है। But if the invoice is not in client's name and payment was made by client directly or reimbursed, then it will be considered as a benefit perquisite under section 194R, इसको TDS deduct करने की requirement है। Further explanation इसी बात में है कि अगर कोई consultant अपनी सर्विस ऑफर कर रहा है तो कंसल्टेंसी फीस चार्ज करेगा, और वो उसी बिल में अगर वो जो भी एक्सपेंस हो रहा है वो भी ऐड करके बिल में चार्ज कर रहा है तो उसके ऑलरेडी सेक्शन 194 के में टीडीएस डिडक्ट हो जाएगा, तो इस केस में भी 194R में टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इलस्ट्रेशन है, अ कंसल्टेंट गोज टू क्लाइंट प्लेस फॉर व्हिच ही इज रिसीविंग कंसल्टेंसी फी, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस इनवॉइसिंग रुपीज 30,000 आर पेड बाय द क्लाइंट। केस वन है, इफ द इनवॉइस इज नॉट इन क्लाइंट नेम, अगर इनवॉइस क्लाइंट नेम में नहीं है तो डिडक्ट टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट है, तो उसपे 32,000 पे 10% टीडीएस डिडक्ट हो जाएगा ₹3,200। बट इफ द इनवॉइस इज इन क्लाइंट नेम देन देयर इज नो रिक्वायरमेंट टू डिडक्ट टीडीएस। केस थ्री है, case 4, if the telling expenses is part of the consideration in the bill for professional fee that is charged to company, agar wo telling expense already professional fees mein add ho rakha hai to us pe 194j mein overall amount pe tds deduct ho jayega, hence there is no further benefit purchase which require tax deduction under section 194r of the act।
Next, if there is a dealer conference to educate the dealers about the products of the company, whether is there a requirement that all the dealers must be invited in the conference? अभी जस्ट मैं एक्सप्लेन किया था जब छह एक्टिविटीज वो एक्सप्लेन की थी वो प्राइम ऑब्जेक्ट उसमें वो उसको बेनिफिट पार्टिसिपेंट माना जाएगा और फर्दर क्वेरी है अगर सभी डीलर प्रेजेंट हो गए तभी माना नहीं जाएगा या कुछ डीलर प्रेजेंट हो गए तब भी माना जाएगा तो इसमें ऐसा नहीं है अगर 20 डीलर इन्वाइट किए तो 10 भी प्रेजेंट हो तब भी बेनिफिट पार्टिसिपेंट माना जाएगा उसमें. नेक्स्ट है व्हाट इफ डीलर्स अराइव वन डे बिफोर एंड लीव वन डे आफ्टर. पहले तो जो आया था उसमें सिर्फ ये था कि ओवरस्टे अपन ये भी मानेंगे अगर वो एक दिन पहले भी आए और एक दिन बाद में भी. बट अब क्लैरिफाई किया है कि अगर वो कॉन्फ्रेंस के एक दिन पहले आए और एक दिन बाद में तो उसको भी ओवरस्टे का पीरियड नहीं मान बेनिफिट ऑफ पार्टिसिपेंट कंसीडर नहीं किया जाएगा. वो कह रहे हैं कि एक दिन तो आने जाने में लग ही जाता है. नेक्स्ट हाउ टू आइडेंटिफाई बेनिफिट अगेंस्ट इंडिविजुअल डीलर्स इन अ ग्रुप एक्टिविटी. अगर कोई ग्रुप में एक्टिविटी हुई है और उस पर एक्सपेंडिचर इनकर किया है कंपनी ने और वो आइडेंटिफाई नहीं कर पा रही इंडिविजुअल डीलर्स पे कितना कितना खर्चा हुआ है तो उस पर वो टीडीएस डिडक्ट नहीं कर पाएगी. तो इसमें ये क्या है कि उन्होंने टीडीएस डिडक्ट करने की रिक्वायरमेंट नहीं है बट जो एक्सपेंस क्या है ना वो भी वो क्लेम नहीं कर सकते. तो आईटीआर के टाइम पे जब कंपटीशन ऑफ इनकम है उनको ये डिसअलाउड आइटम हो जाएगा वो प्रॉफिट में एडबैक हो जाएगा. In order to remove these practical difficulties, it is verified that if benefit participant is providing a group activity in a manner that it is difficult to match such benefit participant to each participant using a reasonable allocation fee, the benefit participant provider may at his option not claim the expense. Claim नहीं कर पाएगा representing such benefit participant as deductible expenditure for calculating his total income. If we decide to do so, he will not be required to deduct tax under section 194. तो यहाँ क्या हो गया? बताओ क्या effect आया इसका? कि ग्रुप पे एक्सपेंडिचर्स किए है ना एक साथ एक कॉन्फ्रेंस कराई है ना एंड देन दे आर नॉट एबल टू एक्चुअली एलोकेट द एक्सपेंडिचर. किस डीलर के यहाँ पे कितना हुआ किस डीलर के ऊपर कितना एक्सपेंडिचर किया तो इन्होंने कहा कि ठीक है हमें टैक्स डिडक्ट मत करो बट एट द सेम टाइम यू डू नॉट क्लेम इट इन द रिटर्न व्हाइल फाइलिंग योर रिटर्न यू डू नॉट क्लेम इट एज एक्सपेंडिचर under section 37 allowable expenditure under section 37 to kya ho gaya exactly to uski income automatic hi zyada ho gayi aur uske upar automatic hi tax lag gaya to ye inhone way out nikala ki tax mat kato to wahan pe wo disallow kar as a part which dealer b deducted tax on this benefit under section 194 r of the act. Dealer B uses this car in business, will he get deduction for depreciation in calculating his income under the HEN PGEP? Normally तो अब जैसे company A ने dealer B को car दिए, तो उसने tax deduct कर दिया और dealer B ने भी वो अपनी income में show कर दी. तो अब whether he is required to deduct, whether he can claim depreciation, तो हाँ वो depreciation claim कर सकता है under section 32 और वो depreciation उस amount पे claim कर सकता है जिसपे income जिस amount पे उसने income show की थी. वो ये एक्चुअल कॉस्ट मानी जाएगी कार की. फर्दर क्लेरिफिकेशन रिगार्डिंग सेक्शन 194 आर इज गिवन बिलो. एन ऑर्गेनाइजेशन इन स्कोप ऑफ द यूनाइटेड नेशंस एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हुज इनकम इज एग्जेम्प्ट अंडर स्पेसिफिक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट एन एम्बेसी हाई कमीशन लेगेशन कमीशन कंसल्टेंट एंड द ट्रेड रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ फॉरेन स्टेट आर नॉट रिक्वायर्ड टू डिडक्ट टैक्स अंडर सेक्शन 194 आर ऑफ द एक्ट. ऑल्सो it is not required to deduct tax under section 194 on issuance of bonus share or right share. the bonus or right share jab company issue karegi tab bhi tds deduct karne ki requirement nahi hai as it does not result in a benefit to shareholder as the overall value and ownership of the their holding does not change. so ownership value or holding change nahi hoti to koi bhi benefit nahi hua to isliye tds deduct karne ki requirement iske bhi nahi hai. thank you. So thank you all. बहुत अच्छा रहा. Quiz. We will start with the quiz.